नमस्कार ऑल, गुड इवनिंग। वेलकम टू टुडेज मीट। सो टुडे वी हैव मेनी कैंडिडेट्स हु आर न्यू इन आवर टीम। एम आई ऑडिबल? यस यस सर, यस सर। Just joined us today, and even for last few days, many candidates has newly joined us. So today we are will be teaching you how to make a result calendar. Is there anyone in the group in the team right now in the meeting who knows how to make a result calendar? Yes, sir. You know, and. Anyone who knows how to make the result calendar? Okay. So today we are going. Acha, and also tell me one thing. Like, how many of you are aware about Indian steel sector? Is there anyone in the team in the meeting right now who is working on Indian steel sector sectoral overview? No one. Today we will be covering Indian steel sector as well as global steel sector, what is actually happening in the steel sector. But first we will be learning that how to make a result calendar. So let me present my screen to all of you. Is my screen visible to all of you? Yes, sir. Yes, sir. See, how to make a result calendar. This is what we are going to understand. So before, you know, getting into the stuff, let us understand like why this result calendar is required. So, okay, let us just go through it once. Is first we are going to Google, open a new tab. Let us start from the very beginning. Open a new tab, go to Google, type BSE, Bombay Stock Exchange. Bombay Stock Exchange BSE results. See, result calendar. Press enter. Here you can see this is the first link. It is written as http://www.bseindia.com corporates /results, right? So why we are like, you know, on this website? Because it is a BSE India's website for the corporates, and here at the you will get the list of those companies who are going to come up with the their results. So click on this link, BSE, you know, result calendar, forthcoming results, BSE. Means those results which are not yet published, but these companies are going to come to the street with their result. So as you scroll down, you can see what is written in this website, results calendar, forthcoming results. So you can see there is a dates, you know, in this area you can fill date. From which date to which date you really want to find out the results, or here you can enter securities name. Now if you enter a securities name, let's say JSW Steel, and if you click on it and then if you submit, you can see that there is nothing here, right? So now January 1, if I select till this date,
Then if I submit, you can see that nothing here is showing. Why? Because this is result calendar, forthcoming results means these results are yet to come. So these results has, so JSW Steel's result, why we were not able to see it here? Because JSW Steel's result has already been declared before this date, before today's date. And today's date is, you can see, 4th of February 2022. So as this company's result has been declared already, so you cannot find this securities, any detail related to this security in the forthcoming result calendar. So what we are going to do now, it is, just a second, just go to result calendar, BSE result calendar, same link. You don't really have to select this from to to date for now. Suppose you want to know, let's take an example. You guys take one example of any stock, any share that you like. Everyone, please tell me a share's name. Sir, Loris Tata Labs. Motors. Tata Motors, okay. Let us see. Tata Motors Limited. Submit. There is nothing. So now let me try to find something by myself. Repco Home Finance. Clicking on submit. So it is not showing anything, right? Why it is not showing it? There is some reason. Let us save. Jindal Steel and Power Limited. Can you see it? Jindal Steel and Power Limited. When I, just a second. Yeah, Jindal Steel and Power Limited. So when I, you know, search this name, this page came up with this BAC code. This is the BAC code for Jindal Steel and Power Limited. This is the BAC code for JSPL or Jindal Steel and Power Limited. And when they are going to come up with their results, it is 8th of February. Is that clear? Yes, sir. Okay. So what you can actually do is, with the help of this simple tool, you can find out when a company is going to come up with their results. Now, what is the significance of it, we'll be understanding as we move forward. And what we are actually going to do here, we will be learning it very soon. So, just open another new tab. Go to Google. Search Money Control. Go to the first link, moneycontrol.com. Here you can see there is one search bar where it is written search quotes, news, mutual fund, NAVs, right? So you go to this page, double tap on this one and press Control C because you are trying to copy this. Go to this tab. Click here, Control V, you just paste it. Just a second, friends. Oh, sorry. Vanshika, you were in the waiting room, right? Just a second, friends. Vanshika, are you here now? Audible? Yes, sir, you are audible. Okay. Sorry, I actually didn't notice you. I'm sorry. So here, what you do is you control C copy. Sir, actually, I'm traveling, so I won't be able to unmute. So I'll be writing in the chat box. Fine. It's fine. You will be getting the video backup of this. We are recording this thing, so don't worry. So you come to Money Control, you paste this. So what you are seeing is, which share is it? Quotes, Birla, Aditya Birla,
fashion and retail, right? So here you can see on the left hand side, there is sports, there is mutual funds, there is commodities, there is future and options, there is news, there is cryptocurrency, there is forum, there is notices, there is videos, glossaries, all. So you click on future and option. Can you see that this share is in FNO? Means if you want to trade on this share, you can even trade in cash or even on FNO market. You can just trade on this share, right? So how come you are understanding that this is in FNO? Is that there it is written, oh, I'm so sorry, one second. Yeah, you can see it. Aditya Birla Fashion and Retail, 24th February 22, option call strike. In case of call, it can even be put. Okay, so that means this is in FNO, future and option. So we are going to consider this company's name. Now why we are doing it, I will let you know. Minimize it, go to Excel. Open a blank workbook. Down ticker, and write result date over here. In the space of ticker, you just control V, it means you are pasting the copied thing, alt tab. You can see that they are going to declare the results. They have already declared the results on 4th of February. So you can just write 04 February 2022. Come to this thing. You know what, how come I am switching from one tab to another is that you can press Alt ALT, Alt Tab. So what you are doing, you are altering between your tabs. Alt, press Alt, then press Tab, Tab. Tab. So you are on Excel. Now this is your BSC result calendar. Just remove your hands from Alt and Tab. You are here. You want to go to the Excel sheet, right? Again press Alt, Tab. You are on this Excel sheet. Now I want to go here. It is not showing any result because it is already here in this particular app, right? So I want to go to Excel. Alt, Tab, Excel. Alt, Tab, BSC website. So why we are actually making it? Because we want to know that which shares are going to come up with their results, right? Which shares are going to disclose their result in future. Now why? Because we want to analyze how their numbers can be, how their results can be. We try to forecast it. Now how we can forecast it is that either we make a financial model and make the forecasting of it, make the valuations, and we estimate. But also in a very simplistic way, we can also understand that how this share is going to perform. And for very common man who doesn't have much knowledge about the market, without even knowing a thing about financial modeling or too much good concepts of valuations, actually just by reading some other brokerage houses reports, those are sell side reports. So if you just like go through sell side reports, you can actually understand that what are the estimates regarding this company. Now let me take you through one such sell side report. What is sell side report? Let us understand. Okay, I think I have sent in something. Not this one. I have shared all these things with all of you, right? So guys, can you see this thing? ICICI Direct, Tata Steel. Just click on it. Here you can see Tata Steel's report.
can see that this report was published by ICSI Direct Research, means ICSI Securities, on this day, 13th of December. But this is an old report, but still see what we have here. Just look at these numbers. Here you can see, this is the key financial summary of Tata Steel. Their net sales was this amount in FY18. In FY19, their net sales was of this amount. FY20, this amount. FY22, expected. This is estimate. E means estimate. They are estimating. Actually, they have made it after, you know, going through the financial models, building a financial model and making forecast. They are estimated. They are estimating. They are thinking ki, yes, this much can be the net sales of Tata Steel in FY22. And now, which FY is going on? Which financial year is going on currently? Can you guys tell me? Sir, FY23. Okay. What about Vansika? Oh, sorry. You won't be able to reply. Okay, anyone else? Which financial year is going on currently? 2021. Okay. Is there anyone who would like to add? What about you, Arjun? Arjun Khurana? Which financial year is going on? Sir, FY23. Okay. What about Lokit Gandhi? Yes, sir. Which financial year is going on currently? 2022, sir. Okay. What about Rajendra Kumar? Which financial year is going on currently? Rajendra Kumar? Which financial year? Okay, Vansika has replied. Rajendra Kumar. Which financial year is going on currently, Rajendra Kumar? He has no reply. Nikhil? Sir, 21-22. No, just tell me FY. FY kaun sa hai? Which FY is going on? Financial year, sir. This is 21, sir. Okay. What about Naveen? Sir, 2021, sir. FY 2021, right? Yes, sir. Then you guys just tell me that okay, yeah, we have this one, right? Just let me see whether it works or not. Just let me show you one thing, what it is written here. Just go through it. Okay, let me find that keyword first. Yeah, I have got it. Okay, just go through this result. Let us read this result first. We told you guys that we are going to do result analysis as well, right? So what is result analysis? This is like, you know, very simple thing. Actually, not really that simple, but this is post declaration of results. Means the result has already been declared by this company. On which date? On 4th of February 2022. This is Tata Steel, right? Just go to result calendar. Let us find out. This is 4th of February, right? Let us go down a little bit more. Tata Steel. Yeah, can you guys see it? Tata Steel, 4th of February 2022. Is this visible to all of you? Yes, sir. Okay. Please be active, right? Don't sleep during this this meeting. Okay, so Tata Steel has declared the results on 4th of February. It is written there, right? But what about companies who are going to come up with their results later, after 4th of February? Just scroll down. See, 5th of February, 6th, 7th,
7th, so many results, 8th, so many results on 8th, 9th, so many results, 9th, so many results, right? 10th, so many results. So why the hell we are like, you know, going through this thing? Let us understand. This is very, very important. Just look at this result. You just read it once. Then I will tell you what we are actually trying to do here. Read this result, everyone. Is this visible to you? Let me zoom in a little more. Is this clearly visible to all of you on your screens? Yes or no? Yes, sir. Yes, yes sir. Are you guys sleeping? Am I boring you? No, sir. Okay, start reading this result. What it is written here, just read it. Even if you do not understand, just read it for now. Everyone, including our CA friend Ayushi, ma'am, you also read it. So this is Tata Steel Q3 results, profit grows 2.5x to rupees 9573 crore. So which profit is this they are talking about? Is there anyone who can guess other than Ayushi? Which profit they are talking about here? Anyone? Q4. Q का छोड़ दीजिए. You just leave the quarter Q. for now. Which profit they are showing? Earning before interest and tax, PBT, profit before tax, profit after tax, operating EBITDA. Profit. Which one they are showing it? Sir, EBITDA. You can type. Yeah. Sir, net profit. Huh? Net profit. Profit, right? Okay, Vansika, it doesn't matter. You will get the recordings. Actually, everyone one will get the link of the recording, so you don't worry, okay? Everyone will get the recording of this class. Don't worry. You can just discontinue this class. You will like find the recording in the WhatsApp group. Maybe it will take around like a few hours. You can stop for now, okay? No problem. Okay, so someone said this is the profit or this is the net profit, right? Just read, let us read a little more. Tata Steel Q3 results, profit grows 2.5x to rupees 9573 crores. Revenue increases to rupees 60783 crore. Can you guys guess whether this is console revenue or standalone revenue? Do you guys know what is consolidated versus standalone? Yes. Who knows? Just take your name, who knows? Semi clear. Okay. Prasanjit, I think I told you, right, about it? Yes. Okay. What about Rajendra Kumar? Sir, even I know. Okay, you also know, good. But I'm not clear, sir. Achha, okay. We will be going through it. As I promised during our call, so I'll be taking you through everything. Don't worry. Even if you do not know anything, don't worry. For now, just read it. Just read it. We'll be getting into all those concepts. And I actually have, you know, sent this keyword, what is console versus standalone, on your WhatsApp. When I shared all those, like, you know, 70, 80 links and PDFs, nah, there were also many keywords over there. So you guys should go through all those keywords. This is actually their standalone numbers. How do I know? There is nowhere it is written. I know because I know. From my own experience, I know. But you guys do not know, right? It's fine. But when you like look at numbers, na, you guys should be able to understand. And after completion of this internship, if you look at any company's number that you have like seen earlier, you should be able to get it. That what it is, what they are saying, what is behind the numbers. You guys must understand it. Just, you know, positive incremental growth in the numbers, it doesn't really matter. It is nothing. Just if the number is growing like, you know, mad, it doesn't really mean ki it is true and fair. There can be many ghapla here. Haan, ghapla ho sakta hai isme. Toh woh sab baad mein dekhenge. Let us just look at it for now. We continue to drive. Just read this, everyone. Don't just listen to me. Just read it. We continue to drive. And if you guys, like, you know, have any doubt, you can ask me anytime. We continue to drive value. Chosen segments and our performance in key segments such as auto was robust. Despite the sector being impacted by semiconductor shortage.
hey, this keyword is really good. Let us take it. I'm sharing this keyword in the group. You guys should go through it, study it. What is this semiconductor shortage? Just a second. Semiconductor shortage. What is semiconductor shortage, right? So you guys should go and look at it and make a PPT out of it. Like I will make some teams within you so that you can like work together as a team and then understand. Okay, said T.V. Narendran, Chief Executive Officer and Managing Director of Tata Steel. Who is the reporter here? Gaurav Sharma. It is not important at all though. Okay, read it. Tata Steel on February 4th reported a consolidated net profit of this much for the third quarter ended this, up 159% from rupees this amount. The company had recorded a post-tax profit of this much in the previous quarter. See, even I got wrong here, sorry about that. This is not standalone, this is console. I made a mistake, sorry. This is console number. Consolidated revenues for the largest private steel sector steel maker in the country stood at this much, up 45% from rupees this crore reported in the same year, period a year ago. Revenues in the preceding quarter stood at this much. Now, what have we read till now? Is there any doubt? Okay, let us first understand what is consolidated versus standalone. So, as the name suggests, stand alone. That means you are standing alone. So, it is a concept like, joint family. Joint family is your consolidated. And a nuclear family, it is standalone. Why? Okay, in your family, let us take an example. Suppose you guys are four members in your family. Let's say you, your brother or sister and your parents. So, there are four people in your house. So, you are standalone. You are the alone person, you are standalone. And you, your parents, your brother or sister, putting it all together, this is consolidated. So standalone means it is its core business, and console means it is its core business plus whatever other subsidiaries, holding companies they have, putting their all revenues and profits all together. Standalone means it is you and only you. Console means you plus your other ventures as well. So, Tata Steel on 4th of February reported console net profit of rupees this crore for the third quarter ended. So, this is the third quarter, right? Up 159% from rupees this crore a year ago. The company had recorded a post-tax profit of this amount in the previous quarter. So, which quarter they are referring to here? Can you guys guess? The company had recorded a post-tax profit of rupees 11,918 crores in the previous quarter. Which quarter it is talking about? Second quarter of 21. Okay, so you are saying it is September 30th, right? As on September 30th, their net profit was post-tax profit was this, right? Yes. Okay, correct. So console revenues for the largest private sector steel maker. So you understand that Tata Steel is the largest private sector steel maker in India, right? Yes, sir. Yeah, Prasenjit. In business terms, consolidated means standalone means any sales, revenue or anything from their core business. Hmm.
or other than including investment or any inclusion in other business that concludes that consolidated. मीन्स कंसोलिडेट में और कुछ तो नहीं होता है, मतलब उनके इन्वेस्टमेंट और उनके कोर बिजनेस को ऐड अप करके उसको छोड़। ठीक है, आई विल टेक यू थ्रू, आई डोंट हैव दिस डाउट, आई विल टेक यू थ्रू द कंपनीज फाइनेंशियल स्टेटमेंट, इन दैट वे यू विल अंडरस्टैंड बेटर। यू हैव टू लुक एट द बैलेंस शीट एज वेल, बिकॉज देयर इज कंसोल बैलेंस शीट एंड स्टैंडर्ड बैलेंस शीट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, आई विल टेक यू थ्रू इट। Is there anyone who has any doubt till this point? No doubt? Chaliye. Then let's move on. Indian steel sector, Indian steel demand has begun to improve on the back of continued economic recovery as third wave of COVID began to ebb. Our steel deliveries in India expanded by 4% in the first 9 months of the financial year, along with an improvement in product mix. Koi doubt nahi hai till this point, anyone? Sir, product mix ko thoda samjhaiye na sir. Product mix means, see what it is written here, our steel deliveries, okay, पूरा यहाँ से ही समझाते हैं, product mix में फिर जाएंगे, our steel deliveries in India expanded by 4%, what does it mean till this point, anyone? This company, what does it do, is that it produces steel, right? It produces crude steel, and after that what they do is, they sell that steel to whoever needs the steel, like, you know, any auto manufacturer. Means Maruti, can be Tata Motors, right? So they buy these steels from Tata Steel. So whom they are delivering? Here it is written, our steel deliveries in India expanded by 4%. So they used to suppose deliver 100 crore rupees of steel. They used to deliver 100 million tons of steel, sorry, 100 million tons of steel, and their delivery volume has increased by 4% in the first 9 months of the financial year. So here it is written, mane 1st April to 31st December, their delivery volume has increased by 4% in the first 9 months of the financial year, along with an improvement in product mix. So what is the product mix is that, suppose let us take an example, they manufacture various products, right? Mane Tata Steel has, you know, flat steel. Flat steel mean you can, for now you can, like, you know, think like it is a metal sheet which is used for manufacturing of automobiles. So you can just assume it for now like that. So that is also called as flat steel. And long products, that is TMT bar. It can be, you know, even like railway tracks, those kind of things, long pipes. So these are the different products they have. Also they have products like Tata Pravesh, this is a door. Also they have other, you know, you guys must have seen those pipes for the, like, it, we have this, you know, rooftop solution. So for that they have, like, you know, roofing pipes over there. It is, like, you know, around 3 inches thick. When 3 inches, it's inside it is hollow, but it is 3 inches in size, it is called. So those kind of pipes for the rooftoping solution, and various other products they make, right? So this is their product mix. Suppose they have Tata Pravesh, they have this, you know, asbestos kind of thing, which is made of metal. Do you guys know what is asbestos I'm saying? Cement sheet, roofing cement sheet? Yes. Asbestos ke baare mein aap logon ne suna hai? Dikha hai? वो आपका वही लहराता हुआ वैसा सीमेंट का होता है एक जो छत पे लगाते हैं, दैट इज व्हाट आई एम सेइंग। उसका जो रिप्लेसमेंट है, इट उसका रिप्लेसमेंट है आपका मेटल शीट का। मेटल्स के आप देखे होंगे कि ब्लू कलर का और नीचे के आप, नीचे में आपके व्हाइट कलर का, आपका ब्लू कलर का ऊपर में आसमान की तरफ रहेगा, नीचे में ग्राउंड आपका रूम के अंदर जो होएगा वो आपका व्हाइट कलर का मेटल शीट्स होता है। आप लोगों ने देखा नहीं उसको कभी, रूफिंग के लिए यूज़ किया जाता है। हाँ
हाँ ना कुछ तो बोलिए. यस सर. सो दिस इज देयर प्रोडक्ट मिक्स. माने दे आल्सो सेल दिस, दे आल्सो सेल लॉन्ग प्रोडक्ट्स लाइक टीएमटी बार्स लाइक दैट. लेट अस टेक एन एग्जांपल ऑफ आईटीसी. आईटीसी सेल सिगरेट्स राइट, बट दे आल्सो हैव देयर एफएमसीजी पोर्टफोलियो. सो इन द प्रोडक्ट मिक्स दे व्हाट डू दे एक्चुअली ऑफर ना, दैट इज व्हाट इज बीइंग रेफर्ड हियर लाइक दैट. इज योर डाउट क्लियर? यस सर. चलिए देन वी कंटिन्यू टू ड्राइव वैल्यू ग्रोथ इन आवर चोजन सेगमेंट्स एंड आवर परफॉर्मेंस. इसको रीड कीजिए. Sector being impacted by the semiconductor shortage, he added European operations of the company continue to outperform better, underpinned by strong improvement in realizations. So what they are saying is, in this line, or if maybe we can look at it, if we continue to drive value, accretive growth in our chosen segments and our performance in key segments such as auto as was robust despite the sector being impacted by semiconductor shortage. So semiconductor kya hota hai, I have told you guys to go and find out. Okay, so in spite of this shortage, mane there is something in the car which is really important, right? So without that you cannot manufacture this car. So in spite of that, the demand has, the steel sector has observed good demand from the auto sector. So this is why their growth has been quite good here in this particular segment. Now for European operations of the company continue to perform better, underpinned by strong improvement in realization. Have you guys heard of bad debts? Bad debts? Doubtful debt? Yes sir, bad debts. Yes sir. Others? Yes sir. Yeah, so they are talking about this. They are, you know, realization means they are recovering their money from their customers very well, better than earlier. So this is why Europe's operation has performed better. Now look at it, operational performance. The company produced 7.76 million tons of steel during quarter, which was well compared to this million ton produced in the previous quarter. Marginally higher compared to this million ton produced in the same a year ago. Any doubt in this particular paragraph? Just read it. Are you guys done till this point? Any doubt? Yes sir, yes. Okay. Go and find out what is the meaning of this particular word.
filled out till this point? Result is good. It is written over there in this particular paragraph. You can look at it. The console revenues for the quarter were stable compared to the previous quarter, as the dip in the volumes was more than offset by better net realizations. Just try to understand what is written here. Any doubt till in this paragraph? No doubt. What? This paragraph, is this clear? Sir, the dip in volumes was more than offset by better net realization. Is this for this quarter or Q3 of previous year? No, this quarter. See, what it is written here is the consolidated revenues for the quarter was stable compared to the previous quarter, as the dip in volumes was more than offset by better net realization. So what it is written here is consolidated revenue is ka for this quarter, means for aapka Q3 FY22, was stable compared to the previous quarter. Previous quarter means they are talking about the last quarter, means aapka it was July, August, September. So this was the second quarter. So compared to the last quarter, their consolidated revenues for the quarter, this quarter, was stable compared to which quarter? Q2 of FY22. So was stable compared to the previous quarter, as the dip in volume. So this time you must have seen here, the company sold 7.01 million ton of steel during the quarter, right? Which is a decline of 5.4% on year compared to 7.41. 7.41 achha na, just a second. The company produced 6 million tons of steel during the quarter, which was stable compared to the previous quarter. Okay, there was a consolidated revenues for the quarter were stable compared to the previous quarter, as dip in the volume was more than offset by better. So last quarter mein, what was the result? Company produced 6 million tons of steel during the quarter, which was stable compared to this marginally higher. Okay, they are actually talking about this particular volume. The company produced this million tons of steel during this quarter, na? So which was stable compared to this produced in the previous quarter. So they are talking about ki in the Q2 of FY22, they produced this much steel, which is, and in this quarter, aapka Q3 FY22, their production volume is less than this one, na? So they are referring to this. And this thing was offset by better net realization. Mane in their Q2 FY22, their production volume was this 7.77. Now in this quarter, their production volume has become 7.76, right? So reduce hua hai. But this impact in this reduction, iska impact was offset by net realization. Net realization, what is net realization? I have told you earlier. Tata Steel continued to deliver strong operating and financial performance in Q3. Just a second, that keyword. Let's just continue reading this.
The Tata Steel continued to deliver a strong operating and financial performance in Q3 FY22. Yes, so what you guys were, asking from you guys, which FY is currently going on, right? So this FY is actually going on. I asked this question to you sometimes before, right? So actually FY22 is going on. Q3 FY22 is going on. Now, how do you understand which FY is going on, right? So this might be a question in your mind. So FY means, financial year means, as you guys know, that you guys tell me, on which date a financial year starts? 1st of April, right? So next financial year, when it is going to start? 1st April of 2022, right? So 1st April 2022, you then calculate, take 3 months. That is April entire, May entire June. So this is your first quarter of FY23. This is first quarter of FY23. So 1Q FY23 it will be. Is that clear? What I'm saying? Yes, sir. Okay. So this is going to be your first quarter of FY23. Now why FY23? I will explain. Now, so your April is gone, May is gone, June is gone. Now July, August, September. This is your Q2 FY23. If you are counting from this year, na 1st April 2022, uske baad se agar aap count karoge, in that case, first quarter aapka nikal gaya, kab ka tha? April pura, May pura, June pura, right? Aapka July, August, September. This is your Q2 FY22, sorry, FY23. September tak ka aapka ho gaya, October, November, December. Wo ho jayega aapka then 3Q FY23. Uske baad then January, February, March of which year? Of 2023. Uska FY kaun sa hoga? 4Q FY23. Why? This will become FY23 because the last 3 months, the last quarter or last 3 months is in the next year, right? FY aapka 23, calendar year 23 mein hai, right? Isiliye ek financial year ka India mein, jaise hum log calculate karte hain, India mein लास्ट फोर्थ क्वार्टर जिस कैलेंडर ईयर में पड़ेगा उस क्वार्टर का एफवाई होगा. अभी का जो आपका फाइनेंशियल ईयर चल रहा है व्हेन इट स्टार्टेड 1st of April 2021, राइट? सो 1st April 2021 से अप्रैल एंटायर एंड अप्रैल एंटायर में एंटायर जून फर्स्ट क्वार्टर FY22 हो गया उसका. Q2 कब हुआ आपका? अप्रैल में जून हो गया, फिर जुलाई अगस्त सितंबर, ये हो गया आपका Q2 FY22 हो गया. अब थर्ड क्वार्टर कब का था? अक्टूबर नवंबर दिसंबर, राइट? अब कैलेंडर ईयर 2021 एंड दिस इज द Q3 FY22. दिस वन इज फॉर अक्टूबर नवंबर दिसंबर ऑफ कैलेंडर ईयर 2021. कैलेंडर ईयर के हिसाब से जो आपका अक्टूबर महीने का बिजनेस हुआ, नवंबर का बिजनेस हुआ और दिसंबर का बिजनेस हुआ, उसका रिजल्ट इज हियर 3Q FY22. अब क्यों ये FY22 बोल रहे हैं? ये तो आपका 2021 कैलेंडर ईयर में हुआ था. देन व्हाई वी आर कॉलिंग इट FY22? बिकॉज इसका लास्ट क्वार्टर व्हेन इट इज इन द कैलेंडर ईयर FY22, इसका लास्ट क्वार्टर FY22 में है, तो इसके लिए इसका FY हो जाएगा नेक्स्ट ईयर का. Is that clear what this FY is? Yes, sir. Any doubt hai kisi ko? Is there any, do you guys have any doubt regarding this? Amanjot? No, sir. Chaliye. With year-on-year EBITDA growth of 64% and profit after tax growth of 159%, Kaushik Chatterjee, Executive Director and Chief Financial Officer, said while commenting on the performance for the quarter, the company posted strong operating cash flows
in the quarter despite a significant surge in the international coal prices and increased working capital requirements, he added. इसके बारे में अभी नहीं बात करते हैं, प्रेजेंटेशन आपको छोटा सा देंगे, देयर विल बी डिस्कसिंग अबाउट इट, लेट्स नॉट इवन गेट इन टू दो स्टफ, इट विल टेक सम टाइम टू डाइजेस्ट. ओके, सो व्हाट वी आर डूइंग इज हाउ टू मेक रिजल्ट कैलेंडर, लेट अस गेट बैक टू इट अगेन. So why we are like looking for FNO stocks, we actually, what we need to do actually is just open an Excel sheet, write down result calendar, write down ticker, write down result date. What is ticker? Any idea? What is ticker? So the symbol for the stock. ठीक है, correct है. So now we are looking for actually those looking for those companies on which you can trade in FNO. Can you guys tell me why? FNO stocks में क्या है? हम लोग FNO में trade नहीं करते हैं, ठीक है? In our company we do not trade in FNO. We just invest in cash for long term. But why do we? Why we are like you know trying to track this FNO stocks? Is there anyone who like you know trades in FNO? Anyone? Yes, sir. I don't know. Okay. If you're in FNO, right? So, what would be the reason? Sir, in West, we go for delivery option. So, there is a upper limit and lower, means upper circuit and lower circuit. And for FNO, there is no upper circuit and lower circuit for the day. So, they can make, means more than a person who can means एक stock जो मतलब maximum जा सकता है. One small thing, Prasanjit, have you heard of price discovery in share market? नहीं ना, अच्छा छोड़िए, ठीक है. Tell me one more thing. Do you think that these FNO stocks are more liquid than non FNO stocks? Generally, I'm saying. Yes, sir. So what price discovery is I'm trying to say? Lokit, just tell me to yourself. It is echoing. Okay. So what I'm trying to say is, suppose you get a news that Facebook shares, Facebook means Meta, I am saying. It just happened yesterday. So I'm taking the most current example. So Meta's you know user base has reduced. This is the first time it has happened, and they have seen that their numbers are not you know as good as used to be. Then number mein problem hua, numbers acche nahi aaye, right? The numbers were not really up to the mark what the street was expecting. They were expecting some dip in the numbers, but it was much you know worse than that. So when you have this news in your hand, you would like to trade on it, right? So when you can trade both on FNO as well as in cash, there is a more price symmetry, isn't it? This point clear? Excuse me, sir. Yeah. So, can you briefly explain FNO shares? I've heard of the term, but I've not. I don't exactly know what they are. Tata Steel is an FNO. That means you can actually see what we do in share market is that we buy stocks, right? Generally, what we do, we buy stocks. Why buy karte? Because we think that the share price of this company will go up, and we will sell it in the future. In future, with a good at a good profit, right? Suppose you buy Tata Steel at 1,000 rupees, and you are expecting it will become 2,000 after 2 years. So you just buy that stock, expecting that it will go up, right? The price will go up. But if do you think that Tata Steel's price is going to be up straight to 2,000? Nahi, there will be many dips in between. From 1,000, it can come down to 900. Again, it can go up to 1,100. Again, it can go down to 2,000. Again, it can go up to 1,300. It can come down to 1,200, then 1,500, then 1,300, then like that. Ups and downs, both are there, right? So, FNO, what you can do is, in cash, you can only buy and hold it, expecting it that the price will rise. But when the price is falling, can you somehow capitalize it? This is an opportunity, right? When the prices are rising, then to aap paisa kama lo. It's
बट जब प्राइस गिर रहा है तब कैन यू मेक मनी यूजिंग एफ एन ओ? यस यू कैन. कैसे? यू कैन शॉर्ट सेल द स्टॉक. सो वट इज द बेसिक आइडिया अबाउट शॉर्ट सेलिंग इज फर्स्ट वेन यू बाई अ स्टॉक ना यू हैव मनी इन योर डिमैट अकाउंट राइट. सो विद दैट मनी यू बाई शेयर्स. बट वेन यू आर सेलिंग फर्स्ट टेल मी वेन यू बाई यू डू नॉट हैव एनी शेयर. सो यू आर बाइंग इट एंड हैविंग योर शेयर्स एंड यू कैन सेल अ शेयर बिकॉज यू ऑलरेडी हैव दैट राइट. आपको अच्छा नहीं लगा यू डिडंट लाइक द शेयर सो यू कैन सेल इट लेटर बिकॉज बट इन ऑर्डर टू सेल यू मस्ट हैव दैट शेयर इन योर हैंड राइट. यू आर ट्राइंग टू सेल योर सपोज फोन इट इज क्वाइट ओल्ड 1 year ओल्ड फोन सो यू वॉन्ट टू सेल इट नाउ. सो यू ऑलरेडी ओन दैट फोन यू ऑलरेडी हैव दैट फोन इन योर हैंड. दिस इज हाउ ओनली यू कैन सेल द फोन राइट. देर इज नो अदर वे राइट. यू बॉट इट एट एनी टाइम अर्लियर इन पास्ट. दिस इज वाई यू कैन ओनली सेल इट. आपके पास फोन रहेगा ही नहीं तो कैसे सेल करोगे है ना. एफ एन ओ में वॉट यू कैन डू आप शेयर को उधार लेकर बेच दोगे. आपके पास शेयर होने की जरूरत नहीं है. यू डोंट इवन हैव टू यू नो ओन दोज शेयर्स. यू कैन बोरो इट फ्रॉम समवन एंड सेल इट इन द मार्केट. बट उधार लिया है किसी से इफ यू हैव बोरोड द शेयर्स फ्रॉम समवन देन तो वो तो लाइफ टाइम बोरोड नहीं रह सकते है ना. यू मस्ट गिव इट बैक टू हिम. सो वेन यू फर्स्ट सेल इट हाउ कैन यू स्क्वायर ऑफ योर पोजिशन. इन ऑर्डर टू स्क्वायर ऑफ यू हैव टू बाई इट. आपने किसी के मेरे से आपने शेयर उधार लेके बेच दिया बाजार में. अब मेरे को शेयर चाहिए क्या करोगे? आप वो शेयर खरीदोगे जो भी प्राइस में मिले खरीद के आप मुझे वापस करोगे. देर इज नो अदर वे ना. तो दिस इज एफ एन ओ इन बेसिक टर्म. एंड नाउ वॉट यू कैन डू इन एफ एन ओ इज दैट यू कैन इधर गो लॉन्ग. मतलब शेयर ऊपर जाएगा यू कैन गो लॉन्ग मीन्स यू ऑल्सो थिंक कि येस शेयर ऊपर जाएगा तो प्राइस बढ़ेगा तो आई विल अर्न अ प्रॉफिट. बट नीचे भी जाएगा तो मैं बेच के भी आई कैन अर्न प्रॉफिट. आई कैन शॉर्ट सेल द स्टॉक एंड आई कैन अर्न प्रॉफिट. नाउ व्हाट इज द बेनिफिट ऑफ दिस एफ एन ओ इज दैट इट इज एक्चुअली क्वाइट रिस्की. बट द थिंग इज दैट व्हाई इट इज सो इंटरेस्टिंग द एफ एन ओ थिंग इज दैट सपोज यू हैव 5 lakh rupees इन योर डिमैट अकाउंट. नाउ यू हैव बॉट एनी शेयर एंड इट इज 10% डाउन. यू हैव 5 lakh rupees ऑफ शेयर इन योर डिमैट अकाउंट एंड इट इज 10% डाउन. तो हाउ मच लॉस यू हैव इनकर्ड? 50,000. ओके सपोज यू हैव बॉट 5 lakh rupees ऑफ स्टॉक एंड इट हैज गॉन अप बाई 10%. हाउ मच प्रॉफिट यू कैन अर्न? वट अमाउंट ऑफ 10 lakh. नहीं द शेयर हैज गॉन अप बाई 10% और एन अमाउंट ऑफ 5 lakh. तो इट इज ओनली 50,000 rupees इट हैज गॉन अप राइट. तो अल्टीमेटली व्हाट इज हैपनिंग कि इट इज इधर गोइंग अप बाई 10% और गोइंग डाउन बाई 10%. सो इधर यू आर लूजिंग 50,000 और गेनिंग 50,000. बट इन एफ एन ओ वॉट यू कैन डू इज मतलब बहुत सिंपलिस्टिकली मैं बोल रहा हूँ आपको. सो वॉट यू कैन डू इज यू हैव 5 lakh rupees यू कैन टेक लिवरेज ऑफ अनदर 5 lakh rupees एंड यू कैन डू ट्रेडिंग. सो उससे वॉट हैपन्स इज आपका उसमें 10 lakh का अब आपके पास शेयर है एफ एन ओ में. 10% यू हैव अर्न प्रॉफिट. व्हाट इज योर प्रॉफिट? ऑन 10 lakhs द एंटायर अमाउंट 1 lakh. 1 lakh. सो यू कैन जस्ट यू नो पे ऑफ दिस लोन. लेट अस कॉल इट अ लोन फॉर नाउ. सो यू कैन जस्ट पे ऑफ दिस 5 lakh rupees ऑफ लोन राइट लेटर एंड अर्न दिस प्रॉफिट ऑफ 1 lakh rupees. Suppose you have invested now 10 lakh rupees, 5 lakh your own capital, 5 lakh borrowed capital. In FNO you have invested. So now you have, your share has gone down by 10%. 10% ka aapka ghata ho gaya. Then how much you lose? 1 lakh. 1 lakh only? Yes, sir. So in FNO you can lose more, you can gain more as well. This is the basic FNO thing. यू कैन गो शॉर्ट मैंने यू कैन फर्स्ट शॉर्ट सेल इट. मैंने शेयर नीचे जाएगा तब भी आप कमा सकते हो ऊपर जाएगा तब भी आप कमा सकते हो. बट कैश में ओनली इट हैज टू गो अप. ऊपर जाएगा तभी कमा. अंडरस्टूड सर. इन एफएनओ हां फॉर एग्जांपल इन कैश डिलीवरी देयर इज अ अपर लिमिट एंड लोअर लिमिट इज अपर सर्किट एंड लोअर सर्किट फॉर अ डे. In FNO, is there any limit like that? I don't trade in FNO. We only manage cash stock, so I haven't really never looked at it. You can just Google it. Okay. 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 Okay.
Google it. Anyways, this Tata Steel is an FNO. Okay. So we are looking for these FNO stocks because it has more scope for price discovery. What is this price discovery? When we will be covering the CFA curriculum in our meeting, then I will be explaining it to you. What is price discovery thing? And also it helps to, you know, prevent arbitrage. Have you guys ever heard of what is arbitrage? Yes. Making risk less profit, right? So in this, you know, FNO kind of FNO stocks, the price discovery is good. Means what is the fair value? Just a second. Yeah, so what is the fair value? Actually, you can get the fair value of that stock in the market. I think it will take more time to explain later. Let us not like get into the this price discovery thing. मतलब सिंपली बात यह है कि बाजार में अगर कोई न्यूज़ आता है तो एफएनओ के चलते, क्योंकि एफएनओ में दोनों तरीके के ट्रेडर्स होते हैं. एक होता है आपका मशीन ट्रेडर्स, मतलब आपका सॉफ्टवेयर प्रोग्राम जिसको आपका एल्गो ट्रेडिंग बोलते हैं, आप एल्गो ट्रेडिंग कर सकते हो, ठीक है. एल्गो ट्रेडिंग में आपका मतलब वहाँ पर ह्यूमन इमोशन काम नहीं करता है. एक न्यूज़ आया, उसका जो इम्पैक्ट होना चाहिए कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के थ्रू, वही इम्पैक्ट वही ट्रेड वो कंप्यूटर आपका डाल देगा. तो इसलिए ये मार्केट में एफिशिएंसी बढ़ाता है, ठीक है. और एक चीज़ है कि प्राइस डिस्कवरी का मैं जो बोल रहा हूँ एग्जांपल, दैट मीन्स कोई भी न्यूज़ आता है तो उसका इम्पैक्ट कैश स्टॉक में आने में देरी होता है. बिकॉज सी, एक छोटा सा कंपनी है, उसमें लिक्विडिटी कम है. सपोज उसका मार्केट कैप है, लेट अस से मार्केट कैप ऑफ 1000 रुपीज़, ठीक है. इफ अ शेयर हैज़ मार्केट कैप ऑफ 1000 रुपीज़, उसका डेली ट्रेड वॉल्यूम कितना होता है, कितना हो सकता है मैक्सिमम, ज़्यादा से ज़्यादा 50 करोड़ का ट्रेड वॉल्यूम. मैंने इन टर्म्स ऑफ फ्री फ्लोट कैपिटल मैं बोल रहा हूँ, 50 करोड़ रुपए का दिन में शायद ट्रेड होता होगा. बट एन एफएनओ स्टॉक, इफ यू कंपेयर इट विद अ 10,000 करोड़ रुपीस मार्केट कैप कंपनी, तो एक्चुअली इट शुड बी ओनली लाइक 500 करोड़ रुपीस ऑफ ट्रेड, राइट. बट इफ इट इज इन एफएनओ, द ट्रेड हैपेंस मच मोर, सर्कुलेशन हैपेंस मच मोर एफिशिएंटली. सो दिस इज व्हाई वी आर बॉदर्ड अबाउट दिस एफएनओ थिंग. बट इसको करना बहुत सिंपल है, दिस वेरी सिंपल थिंग. नाउ एडीसी इंडिया, just go to this page, click on this page, control V, you paste it, space डालिए, click कीजिए, okay. Come to FNO, see, no results available, मैंने this is not an FNO. Come to this page, EIML, copy this, control C, control A, you select it all, control V, you paste. So it is, you can see that it is selected FNO, right? But it is telling that it is showing no results. So you can just refresh it by come to quote, then again click on FNO. If it is still showing no results available, money it is not an FNO. Now let us come to this share, Astral. Control C, you copy it, click here, control A, all select, control V, you paste it. See, this is an FNO. In future an option, you can refresh it like that. You don't have to like refresh it from here while you are working on it. Just come to quote, then come to FNO. See, call strike, call strike. So this is an FNO. So we need this stock on our list. So control V, you just paste it, tab, alt tab. You can see it is 4th of February. So 04/02/2022. Now next, let us look at it. Automotive Excels. Check it, no results available. Come to quote, then check no results available. Bank of India, control C, paste it. Come to quote, no results available. Paste it. GNFC, you can see it is in FNO. To refresh,
come to quotes. Again, FNO. So you can see options, call, strike, see. I was talking about put. So call, put, it can be either written like option, call, strike, whatever strike, we don't have to be bothered about it. And there is option put. So this is an FNO. So we need this stock's name in our list. Paste it. Come here, it is 4th, 04-02-2022. Come to this now. Jubilant Pharma and all those stocks, okay. Then come to 5, let us see. Aarti Industries. It is in FNO, you can see. Call, strike. So the result is on 5th. 05-02-202. So why, you guys must have noticed ki this is there, it is Aarti Industries and I was here, I skipped this one. RDC is also in FNO. I was somewhere here, GNFC. So from there, why I skipped so many tickers? There are one or two things I think this can be in FNO, I have to check it. Paytm is not in FNO, REC Limited is definitely in FNO, then Tata Steel is there, it is in FNO. I skipped all those stocks and I just came directly to this Aarti Industries. Why? I skipped so much because I know more or less key which share is in FNO, which share is not. But you guys, what you guys have to do is, all of you should check all this ticker one by one. First you double tap, copy it. Go to this money control, paste it, check whether it is in FNO or not. Yes, it is in FNO. Check this one. You do not know whether it is in FNO or not, so do not try to speculate. Do not miss any ticker. Come to quote, come to FNO, see no results available. So like that, you must like check all these tickers, all these shares name, and you must find out which share is in FNO and which share is not in FNO. तो सारे शेयर्स आपको ऐसे खोज खोज के देखने होंगे, जो भी एफएनओ में होगा उसको आप एक्सेल में डालिए, उसका रिजल्ट डेट कब ये जाके रिजल्ट डिक्लेयर करने वाला है इसको यहाँ पे आप लिखिए, ठीक है। इतना आपका पहले दिन का काम रहने वाला है। अब थोड़ा सा कुछ काम का करते हैं, इसको थोड़ा सा क्लोज करते हैं, लेट अस क्लोज इट फॉर नाउ। एंड अनदर थिंग इज दैट कि वाई शुड वी इवन बी बॉदर अबाउट दिस रिजल्ट कैलेंडर, बनाए क्यों, वाई शुड वी मेक दिस रिजल्ट कैलेंडर, इट इज ऑलरेडी गिवन इन बी एस सी, तो वाई, बिकॉज वी आर लाइक यू नो लुकिंग एट द एफ एन ओ स्टॉक्स, राइट। तो व्हिच शेयर इज इन एफ एन ओ एंड व्हिच शेयर इज नॉट इन एफ एन ओ, वी आर ट्राइंग टू फाइंड इट आउट। एंड एफ एन ओ में एज आई सेड कि देयर आर वेरियस एडवांटेजेस ऑन वर्किंग विद एफ एन ओ स्टॉक्स। सो व्हाट वी एक्चुअली डू इज, एंड नॉट ओनली अस, actually these you know large brokerage houses, they to like do it on a daily basis, is that suppose you saw that today Tata Steel released their earnings, right? So just 1 month ago, if I had the date declared ki Tata Steel is going to declare the results on 4th, mere ko agar pata hota aaj se 15 din ek mahine pehle ki Tata Steel का चौथा फरवरी को, 4th फरवरी को रिजल्ट रिलीज करने वाला है, तो क्या हम लोग एक महीने पहले से उस शेयर के बारे में कुछ रिसर्च नहीं करते? हम तो उस शेयर के बारे में कुछ रिसर्च कर सकते थे, कुछ नंबर्स हम लोग उससे फाइंड आउट कर सकते थे, कुछ समझने की कोशिश कर सकते थे कि आगे जाके ये होगा क्या, इसका रिजल्ट कैसा आएगा। अच्छा आएगा तो शेयर खरीद देंगे, अच्छा नहीं आएगा मतलब क्या, शेयर प्राइस विल गो डाउन, सो वी कैन शॉर्ट से। तो इसीलिए हमें रिजल्ट कैलेंडर तैयार करना है, ठीक है एवरीवन, इसीलिए हमें रिजल्ट कैलेंडर को प्रिपेयर करना है ताकि हम लोगों को पता चले पहले से कि भाई इसके रिजल्ट कैसे आ सकते हैं, कैसा आने का चांस है, एस्टिमेट लगा सकते हैं। तो पहले से तैयारी करके रखेंगे, इसीलिए रिजल्ट कैलेंडर बनाया जा रहा है। इसका फोरकास्टिंग किया जाएगा, इसका एनालिसिस होगा। यहाँ पे देखिए फोरकास्ट करके डेटा अवेलेबल है ऑलरेडी, आपका एक्सपेक्टेड आपका एस्टिमेट्स यहाँ पे दिया हुआ है आपका टाटा स्टील का। तो यही सब निकालने के लिए, कैलकुलेशंस करने के लिए वी डू इट। सो दिस इज व्हाट वाज योर रिजल्ट कैलेंडर। नाउ वी हैव, पार्डन फिर से बोलिए,
मतलब हम लोग अभी रिजल्ट कैलेंडर मतलब जैसे आपने सर्च किया उसमें आप क्या एफएनओ स्टॉक्स है कि नहीं वो पर्टिकुलर स्टॉक। हाँ, हमें एफएनओ स्टॉक्स की लिस्ट चाहिए कि वो एफएनओ स्टॉक कब अपना रिजल्ट डिक्लेयर करने वाला है, दैट इज व्हाट वी आर लुकिंग फॉर ओनली। ओके, हमें इतना ही चाहिए। और ये आप लोगों को कौन से डेट तक टिल व्हाट पॉइंट ऑफ टाइम यू गाइस शुड मेक इट राइट। तो आज का तो 4 तारीख हो गया, देन 5th फरवरी 6th 7th 8th 5 6 7 8 इन 4 डेट का मुझे रिजल्ट कैलेंडर आप लोग हर एक व्यक्ति बना के मुझे देंगे और ये रिजल्ट कैलेंडर आप लोग आपके पास रखेंगे, ठीक है। कुछ कोई डाउट है आपको? नहीं सर, समझ गए। ठीक है, एक रिजल्ट कैलेंडर आप लोग बना के मुझे सेंड करेंगे व्हाट्सएप पर 5 तारीख 6 तारीख 7 तारीख 8 तारीख का फरवरी का। चलिए थोड़ा और एक इम्पोर्टेंट चीज़ है, लेट अस गो थ्रू इट नाउ। सो एज आई अर्लियर सेड कि वी आर गोइंग टू कवर इंडिया स्टील सेक्टर, दिस इज अ वेरी बेसिक रिपोर्ट, आई हैव शेयर्ड इट विथ ऑल ऑफ यू। देयर इज okay, so as I told you guys that we are going to cover India's steel sector and how it is doing. And first, in order to understand, I also mentioned one thing during our conversation that we will be doing following EIC framework. EIC means economy, industry, company analysis. So first, what we do is we analyze what is going on in the global economy. Global economy means aapka, it includes US, it also includes China, India, all the nations that is there. Ukraine, Russia, abhi they are having some conflict, right? So Iran, Middle East, total, sab kuch hum log isme consider karte hain global economy. Now how come it impacts China mein? What happened ki, as you can see in 2019 their production level was this, right? Top 10 steel producing countries, you can say it. So inka list hai. So 2019, China produced this much million tons of steel. What was their production volume? 1,001.3 million tons of steel they produced. And in 2020, they produced 1053, means 1,053 million tons of steel in calendar year 20. So, are you guys understanding that this is calendar year, this is not a financial year? How do you understand ki ye financial year hai ki calendar year hai? Yahan pe, as you can see, aapka pura 2019 likha hai. There is nowhere mentioned ki it is FY19. If it is written, if it was written ki ye FY19 hai, in that case it would have been a financial year. Agar yahan pe hota aisa ki yahan pe FY19 hota, then ye financial year hota, ya fir 2019 ek hyphen dekhe 20 hota, then ye aapka FY20 ka hota. Theek hai, to FY ke liye aapka do consecutive years ka likha jayega, nahi to FY bol ke likha jayega. आप लोग मुझे एग्जांपल दीजिए कि FY19 कब से कब का है, मंथ वाइज यू जस्ट टेल मी फ्रॉम व्हिच डेट टू व्हिच डेट इट इज एक्चुअली FY19। अप्रैल 1st ऑफ 2000 ईयर का बोल रहे हैं, 1st अप्रैल 2018 टू 31st मार्च 2019। करेक्ट, बट दिस इज कैलेंडर ईयर। ओके, दिस इज नॉट एज़ फॉर फाइनेंशियल ईयर, दिस इज कैलेंडर ईयर। So you can see that China produced this much steel, 1000 million tons of steel in 2019, and in 2020 they produced 1053 million tons of steel. So there was an increase in production of 5.2% for India during this COVID pandemic, right? So India in 2019 produced 111.1 million tons of steel, but due to COVID, India's production fell down to 99.6 million tons. So there was a sharp fall of 10.6% in India's steel production. Japan ka 16.2% production has fallen. Russia ka 2.6% has grown. US ka 17.2% has fallen from 87.8 million tons to 72.8 million tons. So just like that, South Korea, Turkey, Germany, Brazil, Iran,
So these are the top 10 steel producing nations in the world. So what you guys need to do is, आप लोगों को you guys must find out कि what is the current steel production volumes for all these countries for calendar year 2021. आप लोगों को ढूंढना है calendar year 2021 में ये टॉप 10 स्टील प्रोड्यूसिंग कंट्रीज का प्रोडक्शन का वॉल्यूम क्या था. एज यू गाइस हैव मस्ट हैव सीन कि स्टील का करंटली प्राइस हैज गॉन अप लाइक एनीथिंग. नाउ व्हाई दिस प्राइस हैज गॉन अप, इज देयर एनीवन हु कैन एक्सप्लेन कि व्हाई द स्टील प्राइसेस हैज गॉन अप सो सिग्निफिकेंटली. इज देयर एनीवन हु कैन एक्सप्लेन कि व्हाई द स्टील प्राइसेस हैज गॉन अप. Anyone, any idea? Lokik? Arjun? So because China has lowered the production. Arjun? Sorry, sir, I had a call due to which I had to leave in between. I couldn't. Kush? बढ़ गया था उसके पीछे का कारण यह है कि आप लोगों ने डिमांड सप्लाई के बारे में सुना है राइट. यू गाइस हैव हर्ड ऑफ डिमांड एंड सप्लाई. यस सर. वाज रियली गुड फ्रॉम द वर्ल्ड इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव. स्टील डिमांड वाज रियली एट अ गुड पेस बट द सप्लाई ऑफ आयरन ओर देयर वाज अ प्रॉब्लम. देयर वाज अ शॉर्टेज इन सप्लाई ऑफ आयरन ओर. आयरन ओर मीन्स आपका कच्चा लोहा जो होता है जिससे आपका स्टील मैन्युफैक्चर होता है तो उस कच्चे लोहे का शॉर्टेज है. इसके वजह से आपका सप्लाई साइड में कॉन्स्टेंट हो गया. सप्लाई साइड में आपका जब प्रेशर आया इन दैट केस व्हाट हैपेंड कि आपका प्राइसेस ऑटोमेटिकली बढ़ने लगे. क्यों? ये डिमांड सप्लाई का सिंपल थ्योरी आप लोगों को याद है. जब आम के मौसम में जब पहली पहली बार बाजार में आम आता है उसका प्राइस बहुत हाई होता है ना. हाई होता है कि नहीं? 100% दाम होता है कि 100 rupees किलो, उससे भी ज़्यादा 150 rupees किलो, 200 rupees किलो होता है. बट जैसे जैसे बाजार में सप्लाई बढ़ता जाता है जब आम अवेलेबल हो जाता है मार्केट में उस टाइम पे क्या प्राइस आपका 200 rupees किलो होता है? नहीं, 70, 80, 60. और सप्लाई बढ़ जाता है, प्रोडक्शन अगर ज़्यादा होता है आम का, अगर एग्रीकल्चर में अगर प्रोडक्शन ज़्यादा होता है आम का, इन दैट केस सप्लाई और बढ़ता है बाजार में, किसान आके ज़्यादा बेचते हैं मंडियों के थ्रू, राइट. तो सप्लाई जब ज़्यादा हो गया तब उसका प्राइस धीरे धीरे कम हो जाता है. आप लोगों ने ये नोटिस किया होगा, राइट. स्टील में भी सेम हुआ कि आयरन ओर जो है ये जनरली आपको ज़्यादा मिलेगा कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया में सबसे ज़्यादा आयरन ओर मिलता है, दूसरा है ब्राज़ील, तीसरा आपका रशिया एंड इंडिया के बीच बीच में चलता रहता है. सो आपके पास जब स्टील का प्रोडक्शन आप करना चाहते हो, आपके पास डिमांड बहुत ज़बरदस्त है बट स्टील का जो आयरन ओर है उसका सप्लाई कम है, तब आपको क्या करना होगा? इफ़ यू वांट टू रन योर फैक्ट्री फिर आपको ज़्यादा दाम देके खरीदना होगा. तो कोई और कंपटीशन में टिकने के लिए वो और ज़्यादा दाम देगा, फिर कोई और ज़्यादा दाम देगा, ऐसे करते करते, क्योंकि आपका सप्लाई कॉन्स्टेंट है या फिर कम है, पहले से कम हो गया है एंड डिमांड बढ़ गया है, तो लोग ज़्यादा पैसे देकर के भी स्टील खरीदेंगे. ऐसे आपका डिमांड ज़्यादा होने के कारण से प्राइस बहुत ऊपर चला गया, इसीलिए आपका स्टील का प्राइसेस अभी बहुत हाई चल रहा है. एंड समवन सेड कि अबाउट चाइनाज प्रोडक्शन कि चाइना हैज़ रिड्यूस देयर प्रोडक्शन बिकॉज पॉल्यूशन, बिकॉज पावर शॉर्टेज एंड दे हैव सम मेनली दे हैव इश्यूज विद द पॉल्यूशन, राइट. तो व्हाट इज़ द मेन थिंग, मैंने चाइना के वजह से प्राइसेस कैसे डिफरेंस हुए, प्रॉब्लम कैसे हुआ? सो एक्चुअली इट इज़ फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया साइड. ऑस्ट्रेलिया में एक्चुअली मेन ज़्यादा आयरन ओर आपका प्रोड्यूस होता है, वहाँ से ही ज़्यादा मिलता है. उसके साथ जब रिलेशन्स अच्छे नहीं बन रहे थे तो तब वहाँ पे डिमांड सप्लाई का शॉर्टेज हुआ एंड लास्ट ईयर ऑस्ट्रेलिया में बहुत भयंकर एक बाढ़ हुआ था. इसके कारण जो आपके जो मतलब माइनिंग एरियाज है वहाँ पे तो प्रॉब्लम हो गया, वहाँ पे तो यू कैन नॉट डू माइनिंग व्हाइल देयर इज अ फ्लड, राइट. सो इस कारण से आपका माइनिंग जब प्रॉब्लम हुआ था कोल के भी प्राइसेस बढ़ गए. क्यों? क्योंकि आपका माइन से कोल उठेगा नहीं,
तो फिर बाजार में तो कोल का शॉर्टेज होएगा, तो प्राइस तो ज़्यादा देके ही आपको खरीदना पड़ेगा, क्योंकि कोल तो आपका नेसेसिटी है, स्टील भी आपका एक नेसेसरी कॉमोडिटी है, राइट? तो इसीलिए प्राइसेस बढ़े हैं। एंड चाइना का प्रोडक्शन वॉल्यूम कम हुआ है, उसी के चलते इंडिया का प्रोडक्शन वॉल्यूम आपका कैलेंडर ईयर 2021 में 118.4 मिलियन टन का हुआ है। एंड चाइनाज प्रोडक्शन फ्रॉम 1.05 मिलियन टन हैज कम डाउन टू अराउंड 1.033.6 लाइक दैट। सो दिस मच यू नो फॉल इन चाइनाज प्रोडक्शन हैज लेड टू एक्चुअली ये जो मार्केट जो खाली हुआ चाइना का आपका ऑलमोस्ट जो 20 मिलियन टन का जो प्रोडक्शन घट गया, इससे फ़ायदा किसको हुआ? इंडिया को 18 मिलियन टन का ऑलमोस्ट जंप दिखा है इस आपका कैलेंडर ईयर में, एंड बाकी सारे कंट्रीज ने छोटा छोटा करके उस मार्केट शेयर को खा लिया है। सो दिस इज व्हाट ग्लोबली इट हैज एक्चुअली हैपेंड। बट अगर चाइना थोड़ा इधर उधर कर दे, इन दैट केस यू वोंट फाइंड कि कुछ खास हो रहा है, बिकॉज प्राइसेस अब धीरे धीरे कम हो रहे हैं। एंड चाइना धीरे धीरे अभी भी पॉल्यूशन के कारण अभी भी मतलब थोड़ा सहमा हुआ है, बट इट कैन कम अप विद एनी काइंड ऑफ पॉलिसी एनी डे, तो यू कैन नॉट रियली ट्रस्ट कि हाँ ऐसा ही चलता रहेगा, प्राइसेस इतने ऊपर चलते रहेंगे। एंड ऑल्सो फ्रॉम द सप्लाई साइड नाउ इट इज़ लाइक बिकमिंग मोर रेगुलर मोर इजी, कि सप्लाई ऑफ द आयरन ओर इज नाउ स्लोली इंक्रीजिंग, तो प्राइसेस इतना हाई तो रहेगा नहीं, कम होगा। सो दिस इज द ग्लोबल सिनेरियो कि टॉप 10 स्टील प्रोड्यूसिंग नेशंस, हु आर दोस टॉप 10 स्टील प्रोड्यूसिंग नेशंस प्रोडक्शन शेयर एज ऑन 2020, लेट अस सी, चाइना इज टू प्रोड्यूस 56% ऑफ वर्ल्ड स्टील, एंटायर स्टील प्रोडक्शन चाइना इज टू प्रोड्यूस 56%, इंडिया इज टू प्रोड्यूस 5%, जापान 4%, रशिया ऑलमोस्ट 4%, यूएस ऑलमोस्ट 4%, लाइक दैट, एंड रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड 15%। सो दिस इज द ग्लोबल स्टील प्रोडक्शन शेयर, मैंने ग्लोबल मार्केट शेयर है स्टील का, चाइना ग्लोबल मार्केट शेयर का 56% पहले दखल में था, इंडिया का 5% था, अभी थोड़ा सा इक्वेशन चेंज हुआ है इस साल में, बट या एनी पॉलिसी चेंज कैन लाइक यू नो डिसरप्ट दिस होल पिक्चर। ओके, लेट अस जस्ट रीड दिस वन वंस। इट इज रिटन कि इन 2019 पर कैपिटा फिनिश स्टील कंजम्पशन वाज 2 to 9.3 किलोग्राम्स, राइट, फॉर द वर्ल्ड। अब गाइस डू यू नो व्हाट इज दिस पर कैपिटा स्टील कंजम्पशन? So per person. Per person, right? So per person in the world, what was their per capita steel consumption? It was in 2019. It was 2 to 9.3 kilogram for the whole world. Whole world means including India, including China, including Bangladesh, including Nigeria and all. And 663 kilogram for China. चाइना का पर व्यक्ति पर कैपिटा उसका स्टील का कंजम्पशन था 663 केजी और पूरे दुनिया का था 229 केजी, ठीक है। द सेम फॉर इंडिया वाज ओनली 74.3 केजी। वर्ल्ड का आप देखिए स्टील सेक्टर में व्हाई पीपल आर सेइंग कि स्टील में स्कोप है, प्राइसेस इज वन थिंग, डेफिनेटली दैट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, बट एक चीज़ देखिए, दुनिया का पर कैपिटा एवरेज आपका स्टील कंजम्पशन कहाँ आ रहा है? 2 to 9.3 किलोग्राम। चाइना का हो रहा है 663 किलोग्राम्स, इंडिया का है ओनली 74.3 किलोग्राम। मतलब कितना आपका यहाँ पे अंडर पेनिट्रेशन है स्टील कंजम्पशन का, इसको देखिए। और डू यू नो व्हाट इज द पर कैपिटा स्टील कंजम्पशन इन द विलेजेस ऑफ इंडिया? इट इज ओनली अराउंड 10 किलोग्राम्स। इन इंडिया स्टील सेक्टर वॉज डीलाइसेंस्ड and decontrolled in 1991 and 1992, while the production level was 14.23 million tons and 16.88 million tons in the respective years. So 1991 mein, as you all of you know ki us time ke aapka liberalization hua tha, right? Globalization hua tha, de-licensing hua tha, aap log jante ho, right? Yes sir. Aapka 1991 mein kitna production tha? 14.23 million tons ka. अच्छा, जहाँ पे भी आप दिखोगे कि एम टी है और एम एन टी इज रिटन देयर, दैट मीन्स इट इज़ इन मिलियन टन्स, बिकॉज स्टील इज सच अ मैंने इट इज़ यूज इन सच अ ह्यूज मैनर, तो उसको मेट्रिक टन या क्विंटल में वी डू नॉट रियली मेजर फॉर द इंडस्ट्रीज। इफ़ यू लाइक यू नो गो टू बाई सम टी एम टी बार, मैंने रॉड्स जो होते हैं ना टी एम टी बार घर बनाने के लिए, इफ़ यू जस्ट गो टू बाई इट, मैंने किलोग्राम्स में नो वन लुक्स एट इट।
So the basic unit for it is generally quintal. उसके बाद टन. क्विंटल्स में भी इट इज फॉर लाइक यू नो वेरी स्मॉल कंज्यूमर्स, वेरी रिटेल, एकदम एकदम रिटेल कंज्यूमर के लिए क्विंटल भी कंसिडर नहीं होता, टन में ही सीधा जाके बात होता है कि कितना कितना करके आपका टन जा रहा है. 8,000 रुपये में एक टन, 9,000 रुपये में एक टन लोहा मिलेगा आपको, उस हिसाब से होता है. सो एक चीज देखिए कि डिलाइसेंस एंड डिकंट्रोल कब हुआ आपका, 1991 एंड 1992 में. उस टाइम के आपका प्रोडक्शन कितना था, 14.23 एंड 16.88. तो आप एक कैलकुलेशन कीजिए, 1991-1992 के बीच में आपका एवरेज प्रोडक्शन था 15 मिलियन टन्स का. अभी आपने कितना देखा, 100 मिलियन टन के आसपास, 99.6. तो ये कितना ग्रोथ हुआ है, कैन यू गाइस कैलकुलेट इट. ये आपका 15 मिलियन टन से 100 मिलियन टन का भी स्टील प्रोडक्शन दुनिया में इंडिया में हो रहा है, तो ये कितने परसेंट का CAGR है. CAGR जानते हो आप लोग, व्हाट इज CAGR, व्हाट इज CAGR, कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट. कैन यू गाइस कैलकुलेट दिस ग्रोथ रेट कि एट व्हाट CAGR द स्टील प्रोडक्शन ऑफ इंडिया हैज ग्रोन. सर 5.67 पर ईयर. कैसे कैलकुलेट किया आपने, 100 माइनस 15 अपॉन जो भी डिफरेंस आया अपॉन 15 किया. ओके, तो कितना परसेंट हुआ, 5.666. तो मतलब 5.67 कुछ आएगा, आई थिंक 600 के आसपास कुछ आएगा पहले, जो आपका 985 डिवाइडेड बाय आप 15 कर रहे हो इनटू 100, तो उसका क्या रिजल्ट आया आपका सर, 5.66. हां सर, 5 अगर इनटू 100 किया तो 567 मिलियन टन्स. नहीं, दैट इज नॉट मिलियन टन्स, दैट इज टोटल ग्रोथ. लेट मी जस्ट कैलकुलेट इट, वेट, 15 से हो गया आपका 100, हाँ, तो आपका कितना है 55 पॉइंट, सर टोटल ग्रोथ 566.7% आया, 566.7%, राइट, यस सर, टोटल ग्रोथ, राइट. हाँ, तो आप एक काम करिए, आप इसका CAGR निकाल सकते हो, आप इसका CAGR साल का है देख लीजिए, 1991-1992 से ही देखिए, 7-8 साल और 20 साल, 28 years. देने से CAGR आपका आ रहा है ऑलमोस्ट 6.32%. तो 6.32% सालाना स्टील सेक्टर में ग्रोथ है. 6.32% से आपका 15 मिलियन टन्स का जो प्रोडक्शन हो रहा था आपका 1992 में, तो 15 मिलियन टन से 6.6% हर साल बढ़ते बढ़ते अभी हो गया है 100 मिलियन टन्स का. सो दिस इज द CAGR. That clear? तो ये इंडस्ट्री का ग्रोथ रेट क्या है, हम लोग सुनते हैं राइट इन द शेयर मार्केट की दिस इंडस्ट्री इज ग्रोइंग एक्सपोनेंशियली एट अ ग्रोथ रेट ऑफ 10%, हम लोग सुनते हैं राइट ये न्यूज चैनल्स में. तो ये CAGR कैलकुलेट किया, देखा कि स्टील सेक्टर का ऑलमोस्ट एवरेज अभी CAGR आपका पिछले 28 years से एवरेज आपका कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट आ रहा है आपका 6.3% के आसपास आ रहा है, राइट. तो इस CAGR से आपका 15 मिलियन टन से प्रोडक्शन बढ़ के अभी 100 मिलियन टन हो गए हैं. और एक चीज देखिए, व्हाट इज हैपनिंग इन द लास्ट 5 years, लास्ट 5 year का CAGR है आपका 5.2%. तो थोड़ा सा प्रोडक्शन हैज गॉन डाउन, व्हाई, बिकॉज ऑफ कि आपका 2020 में ऐसी गाइस हैव सीन कि आपका 111.23 ऐसा कुछ था, वहां से गिर के 99.6 मिलियन टन प्रोडक्शन हुआ है.
So because of this reduction, this entire CAGR has fallen. Otherwise, it should have been up to this point. Because of course, base year कौन सा है? Base year है आपका 16, FY 16 का. Anyways, तो ये रहा आपका CAGR steel sector का. So since then, India has come a long way to become second largest producer in the world. So India is the second largest producer of steel in the world, right? So in 2017, the government has released National Steel Policy. This is really important and you guys have to like, you know, go through it. What is National Steel Policy? So 2017 mein government introduced this policy, right? So uska aapka laksh kya tha? Ki India ko manufacturing powerhouse banana hai, steel mein bhi. Bahut saare aur bhi to sectors hai, theek hai, usme to karna hi hai, as you guys know. Make in India, jo bhi sab chal raha hai. To National Steel Policy mein kya hua? कि आपका इंडिया का जो लॉन्ग टर्म ग्रोथ है स्टील इंडस्ट्री का, उसको बढ़ावा देने के लिए ये पॉलिसी इंट्रोडक्शन किया गया. तो इंडिया फिनिश स्टील कंसम्पशन, तो उस पॉलिसी को जब बनाया गया था, पॉलिसी डॉक्यूमेंट जब बनाया गया था, तो तब एक एस्टिमेट निकाला गया कि इंडिया फिनिश स्टील का कंजम्पशन बाई 2030-31 कैन रीच आउट टू दिस 230 मिलियन टन. और अभी इंडिया का प्रोडक्शन क्या है, 2020 में इंडिया का स्टील प्रोडक्शन कितना था, कितना मिलियन टन का था सर? 100 था. तो 10 साल बाद इंडिया का एंटीसिपेटेड स्टील कंसम्पशन कितना हो रहा है? वो तो उसका प्रोडक्शन था, कंसम्पशन तो उससे थोड़ा कम है. ऑलमोस्ट लाइक कंसम्पशन था आपका उस ईयर में 96 के आसपास मिलियन टन. तो आपका 100 का प्रोडक्शन है, छोड़िए आपका 95-96 का आपका कंसम्पशन है, वहाँ से 230 मिलियन टन का कंसम्पशन एंटिसिपेटेड बोल रहा है. मैं 30 को भी हटा देता हूँ, 200 लेता हूँ, और इतना छोटा बेस भी नहीं लेता. मैं सोच रहा हूँ कि 10 साल में मतलब 100 मिलियन टन से बढ़ के 200 मिलियन टन भी अगर होता है, तो 10 साल में मार्केट साइज आपका डबल नहीं हो रहा है क्या? 10 साल में पूरा मार्केट डबल नहीं हो रहा है क्या? यस सर. मिलियन टन हुआ बाय 2030 फ्रॉम दिस मिलियन टन इन दिस माने 2018-19 एंड प्रोडक्शन ऑफ. तो ये था आपका कंजम्पशन का 2018-19 में आपका था, सॉरी 98.71 मिलियन टन का था, मैंने ऑलमोस्ट 100. वहाँ से बोल रहे कि 230 होगा, मतलब आपका 230% का ग्रोथ हो जाएगा टोटल मार्केट में. एंड प्रोडक्शन ऑफ 300 मिलियन टन. तो ये तो आपका कंजम्पशन हुआ, प्रोडक्शन था आपका 99.6 आप लोगों ने देखा. तो प्रोडक्शन बोल रहे कि 3 गुना हो सकता है, एंटिसिपेट किया जा रहा है कि इंडिया का स्टील प्रोडक्शन 3 गुना बढ़ जाएगा, कंजम्पशन ऑलमोस्ट दुगना हो जाएगा. तो मार्केट में अपॉर्चुनिटी है कि नहीं, स्टील सेक्टर में अपॉर्चुनिटी है कि नहीं, सिंपली आप लोगों को क्या लगता है? सिंपल आप लोगों को क्या लगता है? कोई कुछ बोलेंगे? यस सर, अपॉर्चुनिटी तो है. तो क्या लगता है, क्या स्टील शेयर्स में इन्वेस्ट करना चाहिए? इतना ग्रोथ होगा, टोटल मार्केट आपका 3 गुना प्रोडक्शन हो जाएगा, शेयर में निवेश करोगे आप? टाटा स्टील खरीदना चाहोगे अभी सर? बट नेट रियलाइजेशंस तो प्राइस पर डिपेंडेंट रहेगा ना. एग्जैक्टली, वॉल्यूम्स भले ही बढ़ जाए, इट डजंट मैटर. उसका जो प्राइसिंग है, दैट इज द मेन की, दैट इज द मेन की. 2018 में प्रोडक्शन का ग्रोथ रेट बहुत ज़्यादा था. 2018 में इंडस्ट्रियल ग्रोथ रेट वॉज रियली यू नो स्काई रॉकेटिंग. एट द टाइम GDP नंबर्स वर स्काई रॉकेटिंग. आपके US के GDP के नंबर भी उस टाइम पे वॉज रियली गुड 2018 के अराउंड. आप लोग अगर उस टाइम पे वर इन द मार्केट, तो आप लोगों ने देखा होगा कि मतलब एक साल आपका डिमोनिटाइजेशन के बाद से ग्लोबल इकोनॉमी इधर ठीक हो रहा था, उसके बाद एक साल में शेयर्स कितने गुना ग्रोथ किया आप लोगों ने शायद देखा होगा. एंड अभी कोविड के बाद से तो ये तो आपका मतलब फ्री हेलीकॉप्टर मनी है ना. ये तो आपका नोट छाप छाप के ये सब क्यूई कर करके हो रहा है, मतलब क्वांटिटेटिव ईजिंग करके ये सब नोट छाप के ये सब किया गया है, इसलिए मार्केट इन्फ्लेटेड है. ठीक है, हाँ, रिजल्ट भी कुछ कंपनीज का अच्छे आ रहे हैं, ठीक है, मैं मानता हूँ. बट स्टील का जो आप देख रहे हो मेन है प्राइस. वॉल्यूम ग्रोथ आपका 2018 में अच्छा खासा था उस टाइम पे, मतलब इंडस्ट्री का सीजीआर ग्रोथ अच्छा था. अभी तो कंपनीज का इस साल का जो प्रोडक्शन डेटा आप लोग देखोगे 118 point something, इस साल एक्सपोर्ट का ज़्यादा हुआ है, मतलब एक्सपोर्ट मार्केट बहुत एक्सपोनेंशियली ग्रो किया है. उससे
उसी से आपका बेनिफिट मिला है प्राइस के कारण, तो वॉल्यूम सिर्फ बढ़ने से नहीं होगा, वॉल्यूम के साथ साथ प्राइस भी आपका हाई रहना चाहिए। बट प्राइस अगर स्टील सेक्टर का अगर प्राइस हाई रहता है तो प्रॉब्लम कौन से सेक्टर्स पर होगा, डिपेंडेंट सेक्टर्स पर जो कि स्टील को रॉ मटेरियल के तौर पर यूज़ करते हैं। तो तब उसका अगर कंसम्पशन पैटर्न अगर ड्रॉप करेगा, मतलब ऑटो सेक्टर, ऑटो सेक्टर क्या करता है, स्टील खरीदता है टाटा स्टील से, गाड़ी बनाता है। अब स्टील का प्राइस महंगा है तो गाड़ी कम बिकेगा क्योंकि गाड़ी का प्राइस तो बढ़ जाएगा, और भी मटेरियल्स है मैं मानता हूँ ठीक है, बट उसका तो एक कॉम्पोनेंट तो है, तो गाड़ी का तो वैसे ही बिक्री कम है, उसके ऊपर आपका स्टील का प्राइस बढ़ गया तो कंपनीज प्राइस हाइक कर रहा है, वो कंज्यूमर को पास ऑन कर रहा है। चलिए तो प्राइस आपके पक्ष में होना चाहिए, बट आपके मतलब आपके कस्टमर्स कौन है उनका भी कन्वीनियंस देखना चाहिए। मतलब ये क्या है फिर प्राइस रिड्यूस कर दे, वैसा नहीं, बट मार्जिन इम्प्रूवमेंट जो होता है वो इस तरीके से होता है कि एक चीज़ होता है, मैं अभी बोल रहा था कि रॉ मटेरियल प्रोक्यूरमेंट, कुछ टाइम पहले मैं बोल रहा था टाटा स्टील का रॉ मटेरियल प्रोक्योरमेंट इज रियली सो गुड, मतलब टाटा स्टील का जितना भी आपका स्टील का रिक्वायरमेंट है वो 100% अपने कैप्टिव सोर्सेज से वो यूज़ करता है, मतलब उसके खुद के माइंस है, आयरन ओर के माइंस है 100%। तो वो उस माइन से 100% पर वो लोहा निकाले कि आपका 200 पर क्या फ़र्क पड़ता है, खुद का माल है, जितने में मैं चाहूँ बना के मैं बेच दूँ क्या प्रॉब्लम है। बट JSW स्टील में प्रॉब्लम क्या है कि उसका 30% खुद का है इस साल तक, मतलब इस FY एंडिंग तक, उसका प्लान है कि वो 50% पूरा कैप्टिव सोर्सेज से वो प्रोक्योरमेंट करेगा। एंड ये आई थिंक ये आपका करंट क्वार्टर एंड नेक्स्ट क्वार्टर के अंदर अंदर ये हो जाना चाहिए, करंट क्वार्टर का तो आ गया रिजल्ट, नेक्स्ट क्वार्टर के अंदर वो कंप्लीशन हो जाएगा मैनेजमेंट ने जो जैसा गाइडेंस दिया है। तो उससे उसका 50% तो खुद का माल हो गया, खुद का ही वो अपना माइंड से लोहा निकाल के वो बना के बेचेगा, तो प्राइस बाहर दुनिया में जो भी हो उसको तो रॉ मटेरियल फिर महंगे दामों में खरीदना नहीं है, तो उसका मार्जिन में इम्प्रूवमेंट होगा, प्रॉफिटेबिलिटी उसके हाथ में ज़्यादा रहेगा। और आपका JSW स्टील का बाकी 50% का जो लोहा है, ये जो माल है, ये कहाँ से खरीदता है, ऑस्ट्रेलिया से लेता है, तो ऑस्ट्रेलिया से लेता है तो अभी तो प्राइस ज़्यादा चल रहा है, तो वहाँ पे तो मार्जिन का प्रेशर थोड़ा आ रहा है, बट प्राइसिंग के चलते अपने प्रोडक्ट्स के प्राइसिंग बढ़ा दिया, वो जो एक टर्म था ना प्रोडक्ट मिक्स, तो प्रोडक्ट मिक्स में थोड़ा एफिशिएंसी कर दिया, थोड़ा वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स को ज़्यादा प्रमोशन करके उसको बेचना चालू किया, उसमें मार्जिन ज़्यादा मिलता है, तो इसीलिए कंपनीज के मार्जिन अभी ज़्यादा है। एंड टाटा स्टील का मार्जिन एकदम पूरा इंडस्ट्री में ज़्यादा है, इसलिए मतलब JSW के साथ अगर आप कॉमन साइज स्टेटमेंट बना के अगर आप एनालिसिस करोगे इन दैट ऑल्सो, आप देखोगे कि कॉमन साइज स्टेटमेंट एनालिसिस करने के बाद भी आप देखोगे कि टाटा स्टील का मार्जिन JSW के मार्जिन से बहुत बेहतर है, क्योंकि उसका टोटली कैप्टिव सोर्सेज से उसका स्टील आता है, बट JSW का अभी भी ऑलमोस्ट 50%, अभी तो ऑलमोस्ट 60% ही है उसका बाहर से खरीदना होता है, 40% खुद का प्रोक्योरमेंट है, तो रॉ मटेरियल का प्राइस तो JSW को ज़्यादा देना पड़ता है, तो उसके लिए उसके मार्जिन में प्रॉब्लम है, उतना ज़्यादा मार्जिन ग्रो नहीं कर रहा है। दिस इज द बेसिक थिंग अबाउट स्टील सेक्टर, थोड़ा बहुत आज बात किया। अब ये स्टील का कंसम्पशन करता कौन है, तो मेनली है कि कंस्ट्रक्शन सेक्टर, तो इसमें आपका रियल एस्टेट आ गया, मतलब बिल्डिंग्स फ्लैट्स अपार्टमेंट्स जो देखते हो आप लोग, रियल एस्टेट हो गया। अब कमर्शियल रियल एस्टेट है जैसे कि मॉल्स वगैरह हो गया, कंस्ट्रक्शन में आ रहा है ये। ऑफिस बिल्डिंग्स हो गए जैसे DLF बना रहा है, फिर आपका और भी गोदरेज प्रॉपर्टीज ये सब बनाता है, शोवा रियलिटी वो आपका लिविंग हाउस स्पेस वो सब बनाता है, तो आपका कमर्शियल रियल एस्टेट हो गया। प्राइवेट आपका क्या बोलते हैं डोमेस्टिक रहने का रियल एस्टेट हो गया, जो भी फ्लैट्स अपार्टमेंट्स हो गए ये सब कंस्ट्रक्शन हो गया। कंस्ट्रक्शन में ये और एक यहाँ पे मुझे ऐड करना चाहिए था, वो है इंफ्रास्ट्रक्चर। तो इंफ्रास्ट्रक्चर इसमें एक्चुअली ये जो कंस्ट्रक्शन लिखा है इसमें दोनों इंफ्रास्ट्रक्चर भी है कंस्ट्रक्शन भी है। इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या है आपके रोड्स है, रोड्स के हाईवेज के साइड में जो लोहे का जो बार लगाया जाता है दैट इज़ व्हाट आई एम रेफरिंग टू। तो रोड में तो लोहा नहीं लगता बट रोड के साइड में फॉर द सेफ्टी थिंग अभी जो अभी क्या बोलते हैं इसको ग्राम सड़क योजना वगैरह सब जो चल रहा है, भारतमाला सब जो चल रहा है, तो उसमें जो सेफ्टी का जो साइड का जो बार लगाया जाता है तो उसमें तो आपका लोहा का कंसम्पशन हो रहा है, तो उसमें आपका जाएगा इंफ्रास्ट्रक्चर कंस्ट्रक्शन में। फिर आपका रेलवे रोड रेलवे का पाथ जो है उसमें होगा, ये सब मिला के आपका इंफ्रास्ट्रक्चर कंस्ट्रक्शन में आएगा। ब्रिज कंस्ट्रक्शन हो रहा है उसमें आ जाएगा, रोड्स बोल दिया आपको, तो ये सब कंस्ट्रक्शन में फ्लाईओवर्स इसमें लगता है, तो इसका शेयर है 62%। अब ये इंडिया है आपका डेवलपिंग नेशन, सो अगर आप देखोगे तो इंडिया का जो आपका कंस्ट्रक्शन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर का
जो स्टील कंसम्पशन है वो दुनिया में अभी हाईएस्ट एवर है, मतलब अभी 62 है, इस साल का ये 65 है, ये 2020 का है, 2021 का ये 65%, मतलब स्टील का कंसम्पशन कौन सा सेक्टर कर रहा है, कंस्ट्रक्शन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर। और चाइना का ये है ऑलमोस्ट आपका 55-60% के बीच में होता है, यूएस का होता है 55%, जापान का होता है 45%। अच्छा बाकी सेक्टर्स का देखिए, कैपिटल गुड्स है यहाँ पर है, आप लोग देख रहे हो ऑटोमोबाइल, आप लोग देख रहे हो मतलब गाड़ी, बाइक्स, बस। अच्छा रेलवे का ये जो है ये वैगन का है, तो ये इसलिए ओनली आपका 3-4% है, तो इसको इसमें गिना नहीं जाता है और इसको ऑटोमोबाइल में भी नहीं गिन सकते, मतलब उसका जो बॉडी है तो बॉडी का तो उसमें नहीं गिन सकते हैं, ये ऑटोमोबाइल के अंदर भी नहीं आएगा और कंस्ट्रक्शन में भी नहीं आ सकते, तो ये आपका अलग सा रेलवे में आ गया। कंज्यूमर ड्यूरेबल्स है, इंटरमीडिएट है, तो ये थोड़ा आपका ओवरऑल मतलब सेक्टर वाइज स्टील कंसम्पशन है भारत का, और ये ग्रोथ स्ट्रेटजी वगैरह है, इसको आप बाद में खुद से रेट कीजिएगा। तो मटेरियल्स के बारे में थोड़ा बहुत जो कुछ भी डिस्कशन किया आज, मतलब रॉ मटेरियल सोर्सिंग कहाँ से होता है, क्या होता है, ये रिपोर्ट मैंने आप सब लोगों के साथ शेयर किया है व्हाट्सएप पर, आप लोग इसको पढ़िए, समझिए, कोई भी डाउट हो मुझे बताइए। और इसके साथ साथ एक चीज़ आप नोट कर लीजिए, मैं कुछ नाम आपको बोल रहा हूँ, उन रिपोर्ट्स को आपको रीड करना होगा स्टील सेक्टर का एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग करने के लिए। आई एम टेकिंग दोज नेम्स, फर्स्ट है JSW स्टील, फर्स्ट वन इज द JSW स्टील रिपोर्ट जो कि मैंने अभी आप लोगों को दिखाया, दैट वन। देन यू मस्ट कवर इक्विटी मास्टर, देयर इज अ लिंक आई शेयर विद यू गाइस, इक्विटी मास्टर, थर्ड थिंग दैट यू मस्ट गो थ्रू इज क्रिसिल रिपोर्ट, आई हैव शेयर द क्रिसिल रिपोर्ट विद यू गाइस, तो क्रिसिल रिपोर्ट। The fourth one is Deloitte Steel Sector Report. Sorry sir, can you repeat the fourth one? Deloitte Steel Sector Report. I have shared all these reports and links with you already. The fifth one is IBEF. इंडिया ब्रांड इक्विटी फेडरेशन, IBEF, ये गवर्नमेंट का वेबसाइट है, इसका लिंक भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है, उसमें आपके ये आपका 2017 का जो नेशनल स्टील पॉलिसी है उसका भी आपको रेफरेंस मिल जाएगा, नवंबर में उसमें क्या क्या चेंजेस आए हैं उसका भी रेफरेंस मिल जाएगा, स्टील सेक्टर में जो PLI स्कीम्स है उसका भी आपको रेफरेंस इसमें मिल जाएगा IBEF में। PLI स्कीम्स आप लोग जानते हैं, PLI स्कीम्स क्या होता है सर? प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम, करेक्ट। तो अभी कितने सेक्टर्स इसमें आते हैं PLI के अंदर सर? 14। एग्जैक्टली, सो यू लाइक हैव यू गॉन थ्रू द बजट? यस सर, 40% ऑफ व्हाट वाज बीइंग सेंट यस्टरडे, तो उसका भी आपको रेफरेंस इसमें से मिल जाएगा, प्रॉब्लम नहीं होगा। ये सब रीड करना चालू कीजिए, टुडे इज फ्राइडे, तो सैटरडे संडे इज आवर वीकली डेज ऑफ, तो कल और परसों आपका छुट्टी है। एक वीडियो का लिंक मैं ग्रुप में शेयर कर रहा हूँ, वो ऑलरेडी शेयर्ड है, मैं उसको थोड़ा सा फॉरवर्ड कर रहा हूँ वहाँ पर, इसको आप लोग सैटरडे संडे को देखना नहीं है, उस दिन तो छुट्टी है सैटरडे संडे को। ये मंडे को देख लीजिएगा, हो सकेगा तो, ये एक्चुअली मंडे को नहीं, ठीक है आप बाद में देख लीजिएगा। इसमें आपका शेयर होल्डिंग पैटर्न कंपनी का कैसे बेसिकली इंटरप्रेट किया जाता है, एंड स्टील का वॉल्यूम जो एस्टिमेटेड, ये जो आपका फाइनेंशियल मॉडलिंग एंड फोरकास्ट होता है उसका बेसिस क्या है, राइट। एक सेकंड मैं इसको मेंशन कर देता हूँ, रुकिए। ग्रुप में मैंने आप देखेंगे नॉलेज वैल्यू सर्च में फॉलो इट बोल के मैंने फॉरवर्ड किया है, अभी उसको आप लोग चेक कीजिएगा बाद में। तो उसमें जो स्टील सेक्टर का वॉल्यूम है वो कंपनीज क्वार्टर एंड के बाद
प्रेस रिलीज में डिस्क्लोज करता है. तो वो डिस्क्लोजर हम लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड कि हाउ द कंपनीज रिजल्ट इज गोइंग टू बी. तो उसको समझने के लिए ये प्रेस रिलीजेस फॉलो करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. इन प्रेस रिलीज में कंपनी बताता है कि करंट आपका जो क्वार्टर चल रहा है इसके पिछले मतलब जिसका रिजल्ट अभी आने वाला है, तो लास्ट क्वार्टर में व्हाट वाज द प्रोडक्शन वॉल्यूम एंड व्हाट वाज द डिलीवरी वॉल्यूम्स विदाउट प्राइस. प्राइस लिखा नहीं होता है उसमें कि किस प्राइस में हुआ है, प्रोडक्ट मिक्स वो सब नहीं होता है, बट रॉ एक्चुअल आपका क्रूड स्टील का प्रोडक्शन एंड डिलीवरीज का वॉल्यूम का डेटा होता है. तो ये सब उसमें सिखाया गया है कि कैसे ये किया जाता है. आप लोग उस मीटिंग को देख लीजिएगा तो उसमें से आपको एक फेयर आइडिया आ जाएगा. एंड नाउ आप लोगों का व्हाट इज गोइंग टू बी योर टास्क. तो 5th of February, 6th, 7th, 8th, तो ये चार दिन का 5, 6, 7, 8 ये चार दिन का आप लोगों को रिजल्ट कैलेंडर बनाना है एफिनो स्टॉक्स का. दूसरा काम है आप लोगों का, पहले आप JSW स्टील का मैंने जो अभी रिपोर्ट आप लोगों को दिखाया है वो रिपोर्ट आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया है. तो आप एकदम स्क्रॉल अप करके एकदम ऊपर जाइएगा, ऊपर की तरफ ये आपको मिल जाएगा. तो JSW स्टील का इस रिपोर्ट को रीड करना है पूरा. उसके बाद इक्विटी मास्टर का लिंक आपका जो है उसमें कंटेंट उसको रीड करना है. फिर आपको क्रिसिल का रिपोर्ट पढ़ना है, देन आपको डेलॉयट का रिपोर्ट पढ़ना है. उसके बाद आपको IBEF के वेबसाइट पर जाना है एंड वहाँ पे जो भी न्यूज लिंक्स होंगे स्टील सेक्टर से रिलेटेड तो उसको आपको अभी रीड करना है. अभी नेशनल स्टील पॉलिसी के रिगार्डिंग कुछ भी अभी रीड नहीं करना है, उसमें अभी अंदर नहीं जाना है, उन सब चीज़ों को छोड़ दीजिए. PLI को भी अभी आप छोड़ दीजिए, कुछ दिन और जाने दीजिए. नया क्या एलोकेशन हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, कैसे कैसे क्या क्या होने वाला है वो देखेंगे. और भी अभी क्लैरिफिकेशन आएंगे, सेक्टरल स्पेसिफिक भी आएंगे, स्टील मिनिस्ट्री से भी आएगा, उसको देखेंगे बाद में. और एक चीज़ हो सके तो अभी मैं नहीं बोल रहा हूँ कि उसको कीजिए, बट स्टील सेक्टर पर आप लोगों का एक्चुअली काम रहेगा कि रिपोर्ट एक लिखना होगा. मैंने जो शेयर किया वो बहुत आपका एकदम ब्रीफ था, बट ओवरऑल स्टील सेक्टर को कवर करना होगा कि व्हाट इज क्रूड स्टील, व्हाट इज रॉट आयरन, व्हाट इज डायरेक्टली रिड्यूस्ड आयरन का प्रोडक्शन प्रोसेस क्या होता है, आपका ब्लास्ट फर्नेस प्रोसेस क्या होता है, कार्बन से जो आपका जो कार्बनाइज जो किया जाता था आपका वो थ्रू कोकिंग कोल, तो उसके जगह पर अभी हाइड्रोजन को इन्फ्यूज करके आपका ये क्या बोलते हैं जमशेदपुर जो प्लांट है टाटा का उसमें ये करके मतलब आपका इनहाउस R&D टीम को एम्प्लॉय करके कैसे वो लोग स्टील प्रोडक्शन कर रहे हैं ये सब आप लोगों को समझना पड़ेगा. तो स्टील सेक्टर के रिपोर्ट में ये सब कुछ आप लोगों को कवर करना होगा. एंड ग्लोबल इकोनॉमी में अभी स्टील सेक्टर का क्या हालत है, अभी वॉल्यूम्स तो ओवरऑल आपका बढ़ा है, मतलब टोटल जो प्रोडक्शन था ये वर्ल्ड प्रोडक्शन उसका लेवल भी थोड़ा सा बढ़ा है, बट अल्टीमेटली ये जो चाइना का जो इशू चल रहा है ये कितना लॉन्ग लास्टिंग होगा एंड प्राइस का इम्पैक्ट कैसे चेंज होगा, क्योंकि आपका तो देखिए डिमांड हाई है बट सप्लाई साइड आपका कंस्ट्रिक्शन था राइट, बट सप्लाई साइड में भी तो अभी तो धीरे धीरे ईजी हो रहा है ना, तो इसके चलते प्राइस के ऊपर क्या इम्पैक्ट होगा क्या नहीं होगा ये सब भी धीरे धीरे समझना होगा, बिकॉज आप लोगों को स्टील सेक्टर के ऊपर रिपोर्ट लिखना होगा. अब कैसे लिखा जाएगा क्या लिखा जाएगा वो आपको बाद में सिखाया जाएगा, तो अभी के लिए बस इतना ही करना है. तो सोमवार तक आपका काम होगा कि आप लोग रिजल्ट कैलेंडर को रेडी कीजिए एंड मैंने जितने भी लिंक्स एंड PDFs को पढ़ने को बोला आप लोगों को ये आपका एटलीस्ट वेडनेसडे तक हो जाना चाहिए. रीडिंग बहुत ही कम दिया है, ये आपका एक ही दिन में रीडिंग हो जाना चाहिए, मतलब 4 घंटा बैठेंगे उतना भी शायद टाइम नहीं लगेगा, 4 घंटे में हो जाना चाहिए रीडिंग पूरा ठीक है. और मैंने जो न्यूज़ लिंक्स यूट्यूब के मैंने जो शेयर किया है आप लोगों के साथ को अच्छे से देखिएगा, जितने भी मैंने वीडियोस शेयर किया है उन सारे वीडियोस को देखिएगा, बहुत सिंपल वीडियो है एंड स्टील सेक्टर से रिलेटेड है, ऐसा नहीं है कुछ वीडियोस रिलेटेड है कुछ वीडियोस बिल्कुल भी रिलेटेड नहीं है, पर उनको भी देखना है क्योंकि वैसा ही हम लोग काम करेंगे आगे जाके. रिजल्ट एनालिसिस है, अपन न्यूज़ एनालिसिस है, वो एक्चुअल में कैसे किया जाता है वो उसमें थोड़ा सा मतलब कुछ बहुत अच्छे मार्केट एक्सपर्ट्स है लाइक आपका वरिंद्र बंसल है, फिर आपका जी बिजनेस अगर आप लोग देखते होंगे तो उसमें वरिंद्र बंसल आके एनालिसिस करते हैं तो उनका एक दो है, फिर आपका बसंत माहेश्वरी बोल के एक बहुत अच्छी इन्वेस्टर है तो उनका कुछ वीडियोस है, वो सब थोड़ा देखिएगा, मतलब मार्केट में कैसा क्या चलता है वो उसका आपका एक फेयर आइडिया मिल जाएगा उससे. एंड आप लोगों का ड्यूटी होगा, एक काम होगा जो कि आपको हर रोज़ करना है टिल द एंड ऑफ दिस इंटर्नशिप इज दैट वट एवर यू रीड अबाउट द स्टॉक मार्केट, कोई भी न्यूज़ हो, लोकल हो, इंडियन हो, ग्लोबल हो, इट डजेंट मैटर, इंडिया में कुछ हो रहा है और समथिंग इज हैपनिंग इन चाइना आई डोंट केयर,
और इट इज़ हैपनिंग इन इसराइल, आई डोंट केयर. आप उसका पूरा जो भी आपको फाइनेंस से रिलेटेड, इकोनॉमिक से रिलेटेड आप न्यूज़ रीड करोगे तो उसको आपका उसका लिंक आपको ग्रुप में शेयर करना है. कौन से ग्रुप में? नॉलेज वैल्यू सर्च ग्रुप में. उसमें आप कुछ भी रीड कीजिए, अच्छा न्यूज़ हो, फाइनेंस रिलेटेड हो, शेयर कीजिए. कोई भी इकोनॉमिक पॉलिसी हो उसको शेयर कीजिएगा. ठीक है, किसी को कोई yes, sir. Sir, एक्चुअली मेरा कनेक्शन लूज हुआ था, तो ये जितना भी रिसर्च रिपोर्ट्स एंड यूट्यूब पे ये सब कब तक करना है सर? ये आपका अभी वीडियो देख लीजिएगा, कोई डाउट होगा तो. ये आपका जो रीडिंग का पार्ट है इसको करना है आपका वेडनेसडे तक. रिफल कैलेंडर मंडे चाहिए मुझे. सब लोग मुझे पर्सनली व्हाट्सएप करेंगे रिफल कैलेंडर. ठीक है, रिफल कैलेंडर आप लोग मुझे सेंड करोगे मंडे को. मंडे सेंड करो आप लोग. ठीक है, 7 to नहीं उस टाइम पे मत कीजिए. ठीक है, आप लोग कीजिए जब ही जब आपका हो जाए कीजिए. मंडे के अंदर, मतलब मंडे 8 PM के पहले आप लोग कर दीजिएगा उसको. एंड इसको रीड करना चालू कीजिए वेडनेसडे तक. ये आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए जितना भी मैंने आपको बोला. एंड वीडियोज़ को आप लोग देखते रहिए. और भी कुछ वीडियोस मैं आगे जाके आप लोगों के साथ शेयर करूंगा ग्रुप में, सबके साथ ही मैं शेयर करूंगा. और कुछ मैं नाम बोल रहा हूं अभी, उन नाम को थोड़ा सा नोट करके रखिए कॉपी में, इसको भूलना नहीं है. आप मेरे साथ इंटर्नशिप कर रहे हैं, आप पता नहीं आप लोगों को अच्छा लग रहा है, बुरा लग रहा है, बोर हो रहे हो, आई डोंट नो. बट ये तीन चार नाम बोल रहा हूं, इनको लिख के रखो, इसको नहीं छोड़ना कभी. ये 4-5 नाम आप लोग लिख के रखो. एक नाम बोल रहा हूं, रामदेव अग्रवाल. प्लीज राइट इट डाउन. हाँ, रामदेव अग्रवाल. दूसरा इज सुनील सिंघानिया. थर्ड वन इज सौरभ मुखर्जी. फोर्थ वन इज बसंत महेश्वरी. और एक जन है बट उसको समझना थोड़ा इज रियली डिफिकल्ट. हिज नेम इज नीलेश शाह. हो सके मेरे से कुछ सीखो ना सीखो आप लोग, मैं तो 100% ट्राई करूंगा. एंड दिस इज ओनली द फर्स्ट डे फॉर लाइक मोस्ट ऑफ यू और प्रोबेबली ऑल ऑफ यू, आई डोंट नो. तो इन लोगों से बहुत कुछ सीखने का मिलेगा, मैं थ्रू आउट द लाइफ बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इन लोगों से. ये 5 नाम आप लोग अपने साथ रखिएगा. इसमें से मेरे हिसाब से सबसे समझना इजी है वो है बसंत माहेश्वरी, बट उतना डेप्थ नहीं है इसमें. डेप्थ है बट मतलब प्रैक्टिकल आदमी है, एक्सपीरियंस आदमी है, बहुत अच्छा किया. ऑलमोस्ट लाइक अभी तो 700-800 करोड़ रुपीज़ का मालिक है. ये कोलकाता से ही है एक्चुअली. आई एम ऑल्सो फ्रॉम कोलकाता, सो ही इज ऑल्सो फ्रॉम कोलकाता. नाउ ही इज लिविंग इन मुंबई. तो 700-800 करोड़ का मालिक है अभी. सुनील सिंघानिया इज ऑल्सो जीनियस, यू गाइस मोस्ट प्रोबेबली नो हिम. तो रिलायंस कैपिटल पहले था, उसका AUM था उस टाइम पे ऑलमोस्ट लाइक 1 lakh crore. तो उसका फंड मैनेजर था, CIO था. फिर आपका ये नीलेश शाह इज कोटक सिक्योरिटीज. और ये इनका बजट में, मतलब ये जो फाइनेंशियल एडवाइजरी कमिटीज होते हैं उसमें भी उनका कुछ हाथ है, उसमें कुछ पार्टिसिपेशन है. देन आपका रामदेव अग्रवाल इज अनदर जीनियस. मोतीलाल ओसवाल सिक्योरिटीज़ के मतलब जॉइंट MD है एंड को फाउंडर है. देन आपका सौरभ मुखर्जी इज ऑल्सो जीनियस. तो ही हैज़ डन यू नो CFA, देन लंडन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से उन्होंने पढ़ाई किया. फिर लंडन में एक आपका फंड में काम किया, उसमें एकदम मैंने लंडन का पूरा नंबर 1 उसको फंड बना दिया. फिर इंडिया में आए, अम्बिट कैपिटल बोल के कंपनी है, बहुत स्ट्रॉन्ग कंपनी है एकदम. इन्वेस्टमेंट बैंक्स भी है एंड सिक्योरिटीज़ का भी है, म्यूचुअल फंड का भी, सॉलिड कंपनी है. तो उसका CEO बन गए.
सीईओ बना के, मतलब कंपनी को ऑलमोस्ट 10 साल चला है, बहुत अच्छे से चला है, फिर छोड़ दिया 2017-18 में आई थिंक छोड़ दिया, देन खुद का अभी मर्सेलस इन्वेस्टमेंट मैनेजर्स बोल के एक फार्म चालू किया है, जबरदस्त फार्म है एकदम, मतलब ऑलमोस्ट 10,000 लोगों का ये पोर्टफोलियो मैनेज करते हैं। मिनिमम इन लोगों का पोर्टफोलियो का साइज ही था उस टाइम के पे आपका 50 लाख एंड 1 करोड़ का, तो 10,000 लोग, अब मिनिमम कैलकुलेट कीजिए 50 लाख का पोर्टफोलियो, तो कितना टोटल एसेट अंडर मैनेजमेंट होगा आप लोग समझ जाइए। और फार्म अभी नया है, पुराना फार्म नहीं है, 2-3 साल हुआ है। एंड सौरभ मुखर्जी का कुछ बुक्स है, वो है एक है अनयूजुअल बिलियनियर्स, दूसरा है आपका अभी एक डायमंड इन द डस्ट नया आया है, फिर कॉफ़ी कैन इन्वेस्टिंग तो बहुत पुराना है बट सॉलिड किताब है, बहुत सिंपल है, अच्छा है। अभी ये सब बुक्स आपको बाई नहीं करने हैं, मन करे तो पढ़ लीजिएगा, वो आपकी मर्जी, मेरा कुछ बोलना नहीं है। बट हाँ, न्यूज़ चैनल के जो इंटरव्यूज देते हैं ना ये लोग, मतलब ईटी नाउ, फिर आपका जी बिजनेस, सीएनबीसी आवाज, सीएनबीसी TV18, उन सारे चैनल्स, मतलब यूट्यूब पर जाके इनके इंटरव्यूज चाहिए तो आप देख सकते हैं। अगर कोई भी, मतलब किसी भी व्यक्ति का अगर इंटरव्यू समझ में ना आए, अगर डिफिकल्ट लगे, तो बसंत माहेश्वरी को देखिएगा, वो उनका इंटरव्यू सबसे ईजी होता है समझना, बहुत इनडेप्थ बोलते हैं बट बहुत अच्छा है, ठीक है। तो कुछ पूछना है, नहीं डाउट सर? सर अगर ये बुक्स अगर फ्री में डाउनलोड कर दिए तो ग्रुप पर शेयर कर दूं सर? जरूर कीजिए। ओके सर। और सर, और सर आपने कल बजट का समरी भी देने को बोला था मंडे को, तो वो भी देना है ना सर? हाँ, ठीक है, वही मेन जो बजट का भेजा ना आपको 38 पेजेस का जो था, हाँ, यस सर, ट्रांसक्रिप्ट है वही, एक्चुअल में मतलब निर्मला सीतारमण ने ना वही बोला था, तो आप उसको समझने के लिए क्या करेंगी कि आप टोटल उसको ये करना है, क्या बोलते हैं, पहले पूरा एक बार रीड कीजिएगा, ठीक है, एक बार पढ़ लीजिएगा आप लोग, देन आप जो बजट का जो वीडियो है उसको देखिए, तो पहले आपने पढ़ा आधा अधूरा आपको समझ में आएगा, उसके बाद पूरा बजट को सुनेंगे और बेहतर समझ में आएगा, उसके बाद बैठ करके समरी बनाएंगे और बेहतर हो जाएगा, ठीक है सर? तो समरी में मतलब जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट्स है उस पे हमको क्या समझा है, थोड़े फैक्ट्स वो देने या ओवरऑल हर चीज को कवर करना? देखिए, अगर वहाँ पे कैपेक्स लिखा है कि 7,50,000 करोड़ का कैपेक्स है, अब उसका सेक्टोरल एलोकेशन ढूंढने की चेष्टा कीजिए, कौन से सेक्टर में ये आपका कैपेक्स होगा, कहाँ कितना जाएगा, पाइपलाइन में कितना जाएगा, किस में कितना जाएगा, रोड्स इंफ्रा कहाँ क्या होगा क्या नहीं होगा, ढूंढने की चेष्टा कीजिए, आप ढूंढिए उसको जाके उसके पीछे का क्या है। 7,50,000 करोड़ लाइफ टाइम में अभी, मतलब ये इंडिया के हिस्ट्री में सबसे ह्यूज बजट है आपका। 2014 में इंडिया का बजटरी एलोकेशन था 2 लाख करोड़ का, वह से बढ़ के 7,50,000 करोड़ का बोल रहा है कि बजट में हम लोग खर्चा करेंगे, ये कैपेक्स करेंगे, कहाँ करेगा ये, और उसका मल्टीप्लायर इफेक्ट क्या आएगा, उसको पूरा जाके मतलब देखिए, आप खुद ना एक एनालिस्ट की तरह सोचिए, खुद से सोचिए कि अगर आप खुद से सवाल कीजिए कि 7,50,00,000 करोड़ का सरकार बोल रहा है खर्चा करेगा, कैसे करेगा, इतना सारा पैसा कहाँ खर्चा करेगा भाई, आपके मन में ये सवाल नहीं आया? हाँ, इतना पैसा कहाँ खर्चा करेगा, 39 लाख आपका 42,000 करोड़ या 39,42,880 करोड़ का आई थिंक बजट है इस बार का, इतना ह्यूज बजट है, अच्छा है, तो डिफेंस में कितना एलोकेशन किया देखा आपने, एजुकेशन में कितना एलोकेशन किया देखा आपने, कहाँ करेगा एजुकेशन में, आपका डिजिटल में करेगा कि आपका ये कोविड के बाद ये स्कूल खोलने में करेगा, उसके इंफ्रास्ट्रक्चर में करेगा, टीचर रिक्रूटमेंट करेगा, घंटा क्या करेगा, पता कीजिए वो सर। तो सर ये सब भी कैपेक्स के अंडर ही आ गया ना, ढूंढिए जाके, हम क्यों बोले आपको, यस सर, स्कूल चला हुआ कैपेक्स हो गया, हेल्थ केयर करना है वो कैपेक्स के अंदर आएगा क्या, रेलवे बजट का
अलग होता था, अभी एक साथ जोड़ के, अच्छा हाँ पहले का होता था ना रेलवे बजट अलग होता था और आपका ये फिस्कल बजट यूनियन बजट ये अलग से होता था, मतलब दो दिन होता था ये। अभी ये बीजेपी का आके वो किस साल से, आई थिंक 16 से आई थिंक कंबाइन किया होगा, 16 या 17 मुझे याद नहीं है, उस टाइम पे अरुण जेटली एफएम थे तो उस टाइम पे कंबाइन करके एक ही साथ कर दिया, झमेला खत्म, एक ही दिन में सब खत्म करो, एकदम ठीक है, अच्छा किया। दो दिन नहीं तो बजट सुनने को बैठना पड़ता था। तो पता कीजिए रेलवे में कितना लिया, ये विनिवेश का जो बोल रहा है डाइवेस्टमेंट कितना होगा, करके होगा क्या? उनका पिछले साल का टारगेट तो मिस हो गया, LIC का भी लोगे, अच्छा बाय द वे LIC का वैल्यूएशन 15 लाख करोड़ में शायद आएगा नहीं, मैं उसको ठीक से रीड नहीं किया कल या आज, एक कुछ न्यूज़ आया था मेरे को टाइम नहीं मिला उतना, वो उसका वैल्यूएशन 15 लाख करोड़ में आएगा नहीं, आई थिंक समवेयर मैंने देखा कि लाइक पहले बोल रहा था कि 1 लाख करोड़ रुपये उठाएगा 5% बेच के, नहीं होगा उतना। बोल रहा है कि 60 से 70 हज़ार करोड़ रुपए का उठाएगा, तो उसका तो टारगेट तो वैसे ही मिस हो गया। वो सब ढूंढी कि आपका ये डाइवेस्टमेंट कर रहा है ये करके अल्टीमेटली होगा क्या, कहाँ पैसा जाएगा, हो भी रहा है या नहीं, टैक्स कलेक्शन क्या है, GST का कलेक्शन क्या है, ये सब करेंगे आप? हम लोग इतना प्रेशर नहीं लेना है अभी, अभी जितना समझ में उतना कीजिए। आप कब ज्वाइन किया आपने? सर कल। इतना प्रेशर अभी मत दीजिए, अभी थोड़ा सिंपल चाहिए, इसको समझ में नहीं तो तकलीफ होगा थोड़ा सा, थोड़ा सा मतलब डर लग जाएगा आपको कि अरे यार इतना झमेला है, सिंपल चीज़ है बहुत इंटरेस्टिंग है, बट अभी उतना डिफिकल्ट में ना चाहिए, जितना समझ में आता है उतना कीजिए। मैं आपको थोड़ा बहुत मतलब पर्सपेक्टिव बोला कि हाँ ये चीज़ आप ढूंढिए ना, जितना मिलेगा मिलेगा, क्या प्रॉब्लम, बाद में बैठ करके तो बात करेंगे तो सब लोग पूरा पूरा, आप हम लोगों का ये जो 40 लोगों का जो टीम है सब एक साथ बैठ करके बात करेंगे बजट पर, इसलिए तो पढ़ने को टाइम दिए, आराम से पढ़िए, सोमवार को ही जमा करना है ऐसा कुछ भी नहीं है, आप स्टील सेक्टर के भी साथ में पढ़िए, जितना अच्छा लगे उतना देखिए, बाद में तो डिस्कशन करेंगे ही, आप में जो कमियां होगा तो उसके लिए तो उसको डिकोड करने के लिए हम तो आपको तो गाइड करेंगे, क्या प्रॉब्लम। अरे पूरा बजट मैं भी डिकोड नहीं कर पाया अभी तक, मैं अभी भी बजट का वो पूरा पढ़ रहा हूँ ट्रांसक्रिप्ट बैठ करके, उसका है क्या, उसको समझना थोड़ी ना इतना ईजी है भाई, फिर तो समझ में आ गया तो फिर तो फाइनेंस मिनिस्टर बन जाएंगे, फिर तो बहुत कुछ बन जाएंगे भाई, बजट समझ में आ गया, बाप रे पूरा देश का इकोनॉमी क्या होने वाला है, क्या नहीं होने वाला है, कैसे होगा, क्या होगा, इसका इम्पैक्ट क्या होगा, समझ में ना इतना आसान थोड़ी ना है, टाइम लगता है, जितना समझ में उतना कीजिए, कोई प्रेशर नहीं, सिंपली कीजिए, करते रहिए, और भी सिखाएंगे बहुत कुछ होगा। अच्छा बाकी लोग जो कि हुए सिर्फ ज्वाइन अस टुडे, आज किसने किसने ज्वाइन किया, लौकिक ने, अमनजोत एंड राजेंद्र, और एक जन ने भी तो ज्वाइन किया था आज, वो कहाँ गया, ज्वाइन टुडे राइट, ज्वाइन तो किया था, अर्जुन सर आप एक बार रिकॉर्डेड लेक्चर्स भेज दोगे लिंक सर वापस? हाँ हाँ वही है, सो ग्रुप में हम लोग एक्सेस नहीं कर सकते क्योंकि हम लोग आज ज्वाइन किए, सो यू हैव टू रीसेंड इट, ओके थैंक यू सर, ठीक है तो गुड नाइट, बहुत लेट हो गया, अच्छा बाय द वे जी राजेंद्र, राजेंद्र बोलिए, तो पहले दिन कैसा लगा, क्या था, क्या सजेशन है, क्या रिकमेंडेशन है, बोलिए, हाउ कैन वी इम्प्रूव दिस मीटिंग, टेल अस एंड व्हाट यू वांट टू लर्न, बोलिए क्या इनपुट्स आप लोग सोच रहे हो, क्या आपको चाहिए, क्या सीखना चाहते हो, बोलिए कुछ, अमनजोत अब तो बात भी नहीं की आपके साथ, यस सर बोलिए, आपके एक्सपेक्टेशंस क्या है इस प्रोग्राम से, सर जैसे कैसे वैल्यू स्टॉक इन्वेस्टिंग कर सकते हैं,
हाँ जी सर लौकिक आप बोलिए आपका क्या एक्सपेक्टेशन है लौकिक चले गए चलिए कोई बात नहीं खुश यस सर क्या एक्सपेक्टेशन है क्या सीखना चाहते हैं क्या सोच के आए थे आप सर ये कि मतलब स्टॉक्स को एंड कोई भी बिजनेस को बेटर तरीके से इवैल्यूएट कैसे करें एंड एनालाइज कैसे करना है एंड बेसिकली सर कल का लेक्चर अटेंड किया तो मतलब तो सर समझ आया कि मतलब कॉर्पोरेट गवर्नेंस मतलब जो क्वालिटेटिव एस्पेक्ट है बिजनेस का बहुत जरूरी रहता है तो सर वो साइड थोड़ा इम्प्रूव करना है वो तो करना ही है उसको तो करेंगे एकदम करेंगे यस सर और ये जो रिजल्ट कैलेंडर का एक्सरसाइज है ना ये बहुत बेसिक सिंपल सा चीज है और टाटा स्टील का वो आगे नहीं गया ठीक है उसमें मैंने भी एक गलत बोल दिया स्टैंडअलोन बोल दिया वो कंसोल था सॉरी फॉर दैट मैं भी भगवान थोड़ी ना हूँ इतने नंबर्स थोड़े नहीं याद रहते ठीक है चलो गलती हो गया बट बहुत कुछ समझने का उसके नीचे जो वॉल्यूम्स का था ना दैट इज द मेन उसका मतलब हार्ट है उस रिजल्ट का मेन हार्ट वही था उसके नीचे जो हम लोगों ने स्किप कर दिया अभी के लिए उसको आप स्टील सेक्टर का रिपोर्ट पढ़िए पूरा जीएसडब्ल्यू का पूरा रिपोर्ट आप रीड कीजिए आप लोग उसमें जाना पड़ेगा हम लोगों को वही रिजल्ट एनालिसिस है वो है आपका पोस्ट डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट एनालिसिस है ये और जब ये पोस्ट डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट रिजल्ट आ गया उसको समझना है कैसा आया कैसा होने से बेहतर होता है और ये रिजल्ट ऐसा आया क्यों ये जब समझ में आ जाएगा ना तब हम लोग रिजल्ट आने से पहले ही प्रिडिक्शन कर पाएंगे कि भाई 10 तारीख को रिजल्ट है इस कंपनी का आपका 8 तारीख में JSPL का रिजल्ट है ना तो हम लोग जानते हैं भाई हाँ ऐसा रिजल्ट हो सकता है फाइनेंशियल मॉडल नहीं बनाए हम लोगों ने JSPL के ऊपर बट हम लोग जानते हैं कैसा होगा क्यों कैसे आप लोगों को जो वॉल्यूम का कल सिखाया था आप लोगों को कल या परसों सिखाया था मैंने जो वीडियो जो शेयर किया है उसमें वॉल्यूम का एक चीज़ है तो देखिएगा आप लोग मैं लिंक फिर से एक बार मैं रिसेंड कर दूंगा अभी ग्रुप में उससे एक एस्टिमेशन हम लोग को बिना फाइनेंशियल मॉडल के भी मिल सकता है सभी लोग वैसे ही करते हैं वैसे ही किया जाता है मेनली प्रैक्टिकली वैसे ही होता है तो वो है आपका प्री डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट मतलब फोरकास्ट हम लोग रिजल्ट आने के पहले ही हम लोग फोरकास्ट कर लेंगे कि उसका रिजल्ट कैसा हो सकता है समझ लेंगे समझ के हम लोगों के समझ के ऊपर हम लोग इन्वेस्टमेंट करेंगे या तो शेयर को खरीदेंगे लॉन्ग करेंगे नहीं तो बेचेंगे शॉर्ट करेंगे डेरिवेटिव्स में FNO में जाके तो क्या पोजीशन ले पहले से ट्रेडिंग करे इन्वेस्टमेंट करे क्या करे ये समझने के लिए ये रिजल्ट कैलेंडर बनाना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि भाई हाँ 15 दिन बाद रिजल्ट है मेरे को ये एनालिसिस करने के लिए ये डेटा पॉइंट्स चाहिए ये प्रेस रिलीज इस टाइम पर आ सकता है तो उसको पढ़ के ऐसा इंटरप्रेट करना है ये सब सीखना होगा रिजल्ट एनालिसिस के बिना तो मतलब गोल नहीं मिलेगा ना कि 15 दिन बाद रिजल्ट है कि एक महीने बाद रिजल्ट है उसको तो जानना पड़ेगा ना 8 तारीख को रिजल्ट है हम लोग जानते हैं JSPL का रिजल्ट कैसा होगा ये आपका जो एफ क्या बोलते हैं उसको रूट मोबाइल बोल के कंपनी है जानते हो आप लोग सुना है किसी ने नाम यस सर रूट मोबाइल कैसा है कंपनी क्या लगता है सर एकदम डीप नहीं पड़ा मैंने उसका सर अर्निंग्स एंड दूसरे वैल्यूएशन रेशियोज देखे थोड़ा नहीं मतलब काफी ओवरवैल्यूड दिख रहा था मुझे सर ये जो मार्केट yes, दो हफ्ते पहले जो क्रैश हुआ था ना आपका ये यूएस बॉन्ड यील्ड 10 ईयर बॉन्ड यील्ड आपका हाई हो गया फिर आपका वही फेड का मीटिंग था फिर आपका ये रशिया यूक्रेन का टेंशन था इतना कुछ हो रहा था ठीक है उस टाइम पे मार्केट गिर गया था ना आपका ऑलमोस्ट 1600 850 840 तक चला गया था उस टाइम पे पता है क्या हमारे जो फाउंडर है कंपनी की उसने पता है क्या किया वो ट्रेड मैंने ही लिया मतलब मेरे को बोला कि जाओ जाके वो ट्रेड ले लो अरे आपको ये ट्रेड लेना है बोले अरे हाँ क्यों मैंने भी लिया वो रूट मोबाइल 1500 हो गया था ठीक है और हमारे जो फाउंडर है मैंने कल आप लोगों को थोड़ा सा बताया था ना हमारे फाउंडर के बारे में कुश एंड प्रसन्नजीत वॉज देयर ना तो उसने अच्छा खासा एकदम उठा के लगा दिया उसने और आज का प्राइस देख लो आज उसने प्रॉफिट बुक किया है So what price did he sell? आज का देख लीजिए You just go and check what is the price of root mobile today and he entered in root mobile at 1500 5 6 actually मैंने buy किया था मतलब मैंने order मेरे हाथ से ही दिया था मेरे को बोला कि ये लगा दो मैंने लगा दिया और उससे पहले मैंने भी थोड़ा बहुत buying किया था anyways तो वही एक साथ चलता रहता है
चेक कीजिए कितना परसेंट ग्रोथ हुआ है, ऑलमोस्ट 20%, 17-18% का ग्रोथ हुआ है, 17.68% का ग्रोथ हुआ है उनका दो हफ्ते में। अच्छा खासा ठोका है उसने, अच्छा खासा मतलब इन्वेस्टमेंट था, ट्रेडिंग था, इनफैक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं ट्रेडिंग था। तो ये कैसे हुआ, मैं जस्ट एग्जांपल दिया आपको जी, हम लोगों ने ये जो कंपनी में जो किया एक हफ्ते में 20% का 17% छोड़िए प्रॉफिट हुआ। म्यूचुअल फंड में कितना रिटर्न देता है, पीएमएस पे कितना रिटर्न देता है, एफडी कितना देता है, बॉन्ड कितना देता है, सर 10-15% या उसके नीचे सर। और ये हमारे मालिक ने कितना कमाया है, एक हफ्ते में 15-17%। और कितना टाइम, टाइम कितना, 2 weeks। फिर बोल दीजिए इक्विटी में मजा है कि नहीं, रिस्क है तो इश्क है, बट हाँ रिस्क लेने का भी एक लेवल है ना। वो हर्षद मेहता के सीरीज में था ना, बात ठीक है बट हाँ गलत तरीके से करोगे तो मरोगे, सही तरीके से करोगे तो सब ठीक है। इसमें भी लॉस होता है, हम लोगों को भी लॉस होता है भाई, बट हाँ यही था कि रूट मोबाइल का रिजल्ट हम लोगों को पता था कि अच्छा होगा। कैसे, इसको बोलते हैं आपका प्री डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट्स। हम लोगों ने एनालिसिस कर लिया पहले से, और रिजल्ट का आने के पहले हम लोगों ने खरीद लिया, रिजल्ट आया अपर सर्किट मार के 2 दिन में एकदम रिटर्न दे दिया। कैसे पता चला, हम लोगों ने एनालिसिस किया अच्छे से, उसके वॉल्यूम्स को पढ़ा, उसके कंपटीशन जो है टैनला सॉल्यूशन का एक लिस्टेड थोड़ा सा छोटा सा उसमें कंपटीशन भी है, अनऑर्गनाइज मार्केट का अभी क्या स्थिति है, क्या अभी करंट सिनेरियो है, ये सब कुछ बिजनेस एनालिसिस से ही किया हम लोगों ने। एंड रिजल्ट एनालिसिस सिर्फ नंबर्स को पढ़ने से रिजल्ट एनालिसिस नहीं होता है, और भी बहुत कुछ होता है। नंबर तो नंबर है, नंबर के पीछे का स्टोरी क्या है उसको पकड़ना है हमें, ठीक है, ये सब सीखेंगे। पता नहीं आप लोगों को कितना बोर किया आज। सर सर एक क्वेश्चन सर, सर अभी मतलब अगर एनुअल बेसिस पर करना है तो एनुअल रिपोर्ट को रिफर कर सकते हैं, बट अगर समझो मुझे अभी जैसे फॉर एग्जांपल Q3 के रिजल्ट्स आ रहे हैं बहुत सारी कंपनीज के आगे, तो सर अगर मुझे सिर्फ Q3 थर्ड क्वार्टर के में मतलब परफॉर्मेंस कैसा है अगर मुझे पहले मालूम पड़े तो उसके लिए मैं फिर क्या रिफर करूँ सर, ब्रोकरेज रिपोर्ट्स? ब्रोकरेज रिपोर्ट उतना रिलायबल सोर्स नहीं है। नॉर्मल बेसिक इन्फॉर्मेशन का सोर्स अच्छा है, मतलब कम पढ़ोगे हो जाएगा। प्रॉब्लम ये है कि इस इनके जो गाइडेंस होते हैं, एस्टिमेट्स होते हैं, कई बार ये मैनिपुलेटेड होता है, पैसे खिला के ये सब रिपोर्ट्स भी पब्लिश, जो कंपनी है ना वो ब्रोकरेज हाउसेस को पैसे दे करके अपने हिसाब से वो रिपोर्ट का एस्टिमेट फोरकास्ट बना के वो बाजार में मतलब ऐसा कर सकता है। मैं टाटा स्टील हूँ, मैं मोतीलाल को पैसा दे दिया, जाओ मेरे बारे में अच्छा अच्छा लिखो, ऐसा ही होता है। 2008 में क्या हुआ था, ट्रिपल ए रेटेड बॉन्ड आपका सीडीओ जो हुआ था, जो ट्रिपल ए रेटेड, और कौन उसको सर्टिफाई कर रहा है, मूडीज, जानते हो मूडीज? हां सर, सब क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज को ये कर दिया था, ब्राइब किया था, वो तो देश के ऊपर रेटिंग करता है, फिर वो चोरी कर सकता है, तो ये ब्रोकर हाउस कौन है, ये चोरी नहीं कर सकते, ये ब्लैक रॉक दूध के धुले है, पता है ब्लैक रॉक कौन है, कभी फर्ज कीजिएगा। एक बार एक हेज फंड, बाप रे बाप, दुनिया का बाप है वो यूएस इकोनॉमी को बहुत बार बचाया है, यूएस इकोनॉमी को एक कंपनी ने बचाया है बहुत बार, एक वीडियो मैं शेयर करूंगा कभी, मुझे एक बार याद दिला दीजिएगा, उनका मतलब इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छा है उनका, मैं बहुत पसंद करता हूँ उनको, अभिषेक कर बोल के एक है आदमी, ट्रेडर है बट नॉलेज बहुत अच्छा है। यस सर, हिज यूट्यूब चैनल आल्सो वेरी ग्रेट, छोटा है चैनल, मतलब बहुत ह्यूज नहीं है बट नॉलेज अच्छा है उनका, बहुत अच्छा। यस सर, तो वही ब्लैक रॉक के बारे में उन्होंने ही मुझे पहली बार मतलब उनसे ही मैंने सीखा जाना, फिर जाके पढ़ा तो बाप रे बाप, इट इज समथिंग डेंजरस कंपनी, डेंजरस बोलना गलत होगा, हरामी है, शब्द आया सॉरी, गाली का यूज किया माफ कर दीजिए उसके लिए, बट बात यही है, क्या बोले। नहीं मुझे छोड़िए, बहुत रात हो गया है, 10:21। सर सर एक लास्ट क्वेश्चन सर, सर तो अगर ब्रोकरेज रिपोर्ट्स मतलब वो थोड़ा बहुत पढ़ सकते
तो फिर अगर प्रीवियस क्वार्टर्स के कॉन कॉल एंड इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन वो थोड़ा सा बेटर, वही तो पढ़ने को बोला। क्या पढ़ना है आपको, सुनिए, कंपनी के बारे में आप कुछ नहीं जानते, एक कंपनी कुछ भी नहीं जानता, कुछ भी नहीं, अपने नाम पहली बार सुन रहे हैं, कैसे जानोगे कंपनी को? लास्ट जो भी आपका क्वार्टरली इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन आएगा उसको पूरा पढ़ जाइए, 30 पेजेस का होगा वही पढ़िए, ठीक है? वहाँ पे बहुत कुछ, मतलब क्या बोलूँ, झूठ होता है, एनुअल रिपोर्ट में भी झूठ होता है, इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन में तो ज़्यादा भर भर के झूठ होता है, सब अच्छा ही होता है, बुराई कुछ नहीं होता है उसमें, उस बुराई को पहचानना सीखना पड़ेगा। 10 क्वार्टरली रिपोर्ट्स, एनुअल रिपोर्ट्स, 10 इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन पढ़ने से कुछ नहीं होएगा। एक कंपनी को अगर आपने समझ लिया तो उस सेक्टर का बहुत कुछ आप समझ जाओगे, बट जो इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन होता है ना उसमें बहुत झूठ होता है, बहुत आई वॉश करके उल्टा सीधा, मतलब अच्छा अच्छा बात बोल के बड़ा चढ़ा के बोला जाता है, बट दैट इज़ नॉट द ट्रूथ। तो उसको एलिमिनेट करना धीरे धीरे सीख जाओगे आप, कोई बात नहीं। तो हाँ, वो एक अच्छा सोर्स है, सबसे प्राइमरी सोर्स वही है। वैसा दो नहीं चाहिए, एक ही पढ़िए ना, उसके बाद उसको अच्छे से समझिए, उसके बाद एनुअल रिपोर्ट को पढ़िए, एक इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन मोस्ट करेंट, उसके बाद एनुअल रिपोर्ट को पढ़िए, उसके बाद प्रेस रिलीज को पढ़िए, जितने भी क्वार्टर्स के आपके पास है, मतलब सपोज ये 3rd quarter का रिजल्ट आ गया आपका, JSW स्टील का, टाटा स्टील का, तो 3 प्रेस रिलीज को पढ़िए। 4th quarter का रिजल्ट आएगा तब कितना पढ़ना है, 4 प्रेस रिलीज पढ़ना है। अच्छा, अगले साल आपका अप्रैल में जून के बाद, जून क्वार्टर मतलब Q1 FY 2023 में आपका रिजल्ट आया टाटा स्टील का, तब को कितना आपका प्रेस रिलीज पढ़ना है, ओनली एक। क्यों? इस करंट फाइनेंशियल ईयर में आपके पास जितने भी प्रेस रिलीज होंगे सभी पढ़ना है, एंड प्रेस रिलीज मतलब ये पोस्ट रिजल्ट का बोल रहे हो, रिजल्ट आने के बाद का एक प्रेस रिलीज होता है, उसको पढ़िएगा। और क्या करना है, एक कॉनकॉल ट्रांसक्रिप्ट जो कि मोस्ट रिसेंट है, मोस्ट करंट है, उसको, सॉरी, कॉनकॉल को सुनिएगा, और पीछे के एटलीस्ट जिसको आप सुनेंगे उसी को कीजिए, उसी का कॉनकॉल ट्रांसक्रिप्ट होता है, कंपनी की वेबसाइट पर ही आपको मिल जाएगा, उसको पढ़ना है, पहले सुनना है फिर पढ़ना है, डाउट हुआ तो फिर से सुनना है, और मैंने कल आप लोगों को बहुत कुछ बताया था, उसको याद रख के कीजिए। मैनेजमेंट क्या बोल रहा है, वो बेवकूफ़ बना रहा है आपको, सच बोल रहा है, उसके बाद से आप बहुत कुछ पता कर सकते हो, झूठा है, चोर है, वो कैसे बोल रहा है वैसे ही आपको समझ में आ जाएगा, उसका मतलब गले का आवाज़ को पहचानना सीखना पड़ेगा, किस टोन में वो बात कर रहा है, समझोगे तो शेयर मार्केट में तो बहुत कुछ कर लोगे। उसी को पकड़ना है, क्योंकि आप तो मैनेजमेंट के साथ डायरेक्टली जाकर मिल भी नहीं पाओगे, तो आपको भाव नहीं देगा कुछ, ठीक है? इतना ही करना है। चलिए, गुड नाइट, गुड नाइट, बहुत रात हो गया भाई, खाना है आप? ओके सर, गुड नाइट। अच्छा, एक मिनट और रुक जाइए, नए आज जो आए हैं राजेंद्र एंड अमनजोत। यस सर। कितना बोर किया आप लोगों को, थोड़ा बोल दीजिए। नो नो सर, बोर नहीं किया, बहुत कुछ सीखने को मिला है। हाँ हाँ हाँ, और मक्खन मत मारिए भाई। नहीं नहीं सर। नहीं सर। चलो, मक्खन नहीं है। देखिए, सुनिए, ये सब डिस्कशंस मैं इसीलिए कर रहा हूँ बिकॉज आई एम 100% पैशनेट अबाउट शेयर मार्केट, ओके? इसलिए जितना भी मेरे पास है, जितना भी है, आप लोग चाहे सीखिए, 6 weeks का टाइम है आप लोगों के पास, सीखिए जितना हो सकता है सीखिए। एटलीस्ट मेरे पास जितना साल का एक्सपीरियंस है पिछले कुछ सालों का, उतना तो मिल जाएगा, कुछ ना कुछ तो उससे हो ही जाएगा। मैं यहाँ पर एनालिस्ट हूँ, यहाँ पे आपका इस कंपनी में मैं काम कर रहा हूँ, कुछ तो है रे बाबा, मेरे हाथ से करोड़ों रुपये का ट्रेड हो रहा है हर रोज, कैसे, क्यों, कोई क्यों इतना हैंडल करने को देगा? सीखिए सीखिए। चलिए, गुड बाय। ओके सर, थैंक यू सर, गुड नाइट। ओके।